एक ओंकार सतगुर प्रसाद अकाल पुरख वाहिगुरु एक है अते सतगुर की कृपा नाल मिलदा है। गौड़ी बावन अखरी महला पंजवां। ए बाणी राग गौड़ी विच उच्चारण कीती हुई धन गुरु अर्जन देव जी की बाणी है अते इस बाणी का नाम बावन अखरी है। सलोक गुरदेव माता गुरदेव पिता गुरदेव स्वामी परमेसरा। गुरु ही माँ है, गुरु ही प्यो है, गुरु ही आत्मक जीवन देन वाला है, गुरु मालक प्रभु दा रूप है। गुरदेव सखा ज्ञान भंजन गुरदेव बंदप सहोदरा। गुरु माया दे मोह दा हनेरा नास करन वाला मित्र है, गुरु ही तोड़ निभाण वाला संबंधी अते भरा है। गुरदेव दाता हर नाम उपदेसै गुरदेव मंत निरोतरा। गुरु असली दाता है जो परमात्मा दा नाम उपदेशदा है। गुरु दा उपदेश ऐसा है जिस दा असर कोई विकार आदि गवा नहीं सकदा। गुरदेव सांत सत बुद्ध मूरत गुरदेव पारस परस परा। गुरु शांति सच अते अकल दा स्वरूप है। गुरु एक ऐसा पारस है जिस दी छो पारस दी छो नालों श्रेष्ठ है। गुरदेव तीरथ अमृत सरोवर गुर ज्ञान मंजन अपरंपरा। गुरु सच्चा तीरथ है, अमृत दा सरोवर है। गुरु दे ज्ञान जल दा इशनान होर सारे तीर्थ इशनाना नालों बहुत ही श्रेष्ठ है। गुरदेव करता सब पाप हरता गुरदेव पतित पवित करा। गुरु करतार दा ही रूप है, सारे पाप नू दूर करन वाला है। गुरु विकारी बंदियां दे हिरदे नू पवित्र करन वाला है। गुरदेव आद जुगाद जुग जुग गुरदेव मंत हर चप उदरा। जदों तो जगत बनया है गुरु शुरू तो ही हरेक जुग विच प्रभु दे नाम दा उपदेश दाता है। गुरदेव संगत प्रभ मेल कर कृपा हम मोड़ पापी जित लग तरा। गुरु दा दित्ता होया हर नाम मंत्र जप के संसार समुंदर दे विकारा दियां लहरां तों पार लंघ जाईदा है। हे प्रभु मेहर कर सानू गुरु दी संगत दे तां कि असी मूर्ख पापी उस दी संगत विच रह के तर जाइए। गुरदेव सतगुर पार ब्रह्म परमेसर गुरदेव नानक हर नमस्करा। गुरु परमेश्वर पार ब्रह्म दा रूप है। हे नानक हरि दे रूप गुरु नू सदा नमस्कार करनी चाहिदी है। सलोक आपे किया कराया आपे करना जोग। सारी जगत रचना परमात्मा ने आप ही कीती है, आप ही करन दी समर्था वाला है। नानक एको रव रहा दूसर हुआ ना होग। हे नानक ओ आप ही सारे जगत विच व्यापक है, उस तो बिना कोई होर दूसरा नहीं है। पौड़ी ओम साध सतगुर नमस्कारन। साड़ी उस निरंकार नू नमस्कार है जो आप ही गुरु रूप धारदा है। आद मद अंत निरंकारन जो जगत दे शुरू विच भी आप ही सी हुण भी आप ही है, जगत दे अंत विच भी आप ही रहेगा। आपे सुन आपे सुख आसन जदों जगत दी हस्ती नहीं हुंदी निरी इकल रूप भी ओ आप ही हुंदा है, आप ही अपने सुख स्वरूप विच टिक्या हुंदा है। आपे सुनत आप ही जासन तदों अपनी शोभा सुनन वाला आप ही हुंदा है। आपन आप आपे उपायो अपने आप नू दिसदे स्वरूप विच ल्याउण वाला भी आप ही है। आपे बाप आप ही मायो आप ही अपनी माँ है, आप ही अपना पिता है। आपे सूखम आपे अस्थूला अन दिसदे अते दिसदे स्वरूप वाला ओ आप ही है। लखी ना जाई नानक लीला हे नानक परमात्मा दी ए जग रचना वाली खेड बयान नहीं कीती जा सकती। कर कृपा प्रभ दीन दयाला हे दीना उते दया करन वाले परमात्मा मेरे उते मेहर कर। तेरे संतन की मन होए रवाला रहाओ मेरा मन तेरे संत जना दे चरणा दी तोड़ बनया रवे। सलोक
निरंकार आकार आप, निर्गुण सरगुण एक। आकार रहित परमात्मा आप ही जगत आकार बनांदा है। वो आप ही निरंकार रूप विच माया दे तिन्ना सुभावा तो परे रहिंदा है अते जगत रचना रच के माया दे तिन्ना गुणा वाला हो जांदा है। एक है एक बखानणो नानक एक अनेक। हे नानक, परमात्मा अपने एक स्वरूप तो अनेका रूप बना लेंदा है, पर ए अनेक रूप उस तो वखरे नहीं हन। यही कहा जा सकता है कि ओ एक आप ही आप है। पौड़ी ओंग गुरमुख कियो अकारा। गुरमुख बनन वास्ते परमात्मा ने जगत रचना कीती है। एक है सूत परोवन हारा। सारे जीव जनता नू अपने इको ही हुक्म धागे विच परो के रखण दे समर्थ है। पिन पिन त्रै गुण विस्थारण। परमात्मा ने अपने अदृश्य रूप तो दिसदा जगत रचिया है। निर्गुण ते सरगुण दिसटारण। वाहिगुरु ने माया दे तिन्ना गुणा दा वक वक खिलारा कर दिता है। सगल भात कर करे उपायो। हे वाहिगुरु, तू सारियां अनेका किस्मा बना के जगत उत्पत्ति कीती है। जन्म मरण मन मोह बढ़ायो। जन्म मरण दा मूल जीवां दे मन दा मोह भी तू ही वधाया है। दोहो पाते आप निरारा। हे वाहिगुरु, पर तू आप जन्म मरण तो वखरा है। नानक अंत ना पारा वारा। हे नानक आप, परमात्मा दे उरले परले बनने दा अंत नहीं पाया जा सकता। श्लोक से सा भगवंत से सच संपै हर रास। जीव जगत विच हर नाम दा वणज करण आए हन। जिन्हां पास प्रभु दा नाम तन है, हरि दा नाम वणज करण लई पूंजी है। ओही साहूकार हन, ओही धन वाले हन। नानक सच सुच पाईऐ तह संतन कै पास। हे नानक, अजेहे संत जना तो ही नाम तन अते आत्मक पवित्रता हासिल हुंदी है। पावड़ी ससा सत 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 सौ। ओ परमात्मा सदा थिर रहन वाला है, सदा थिर रहन वाला है। सत पुरख ते भिन्न ना को। उस सदा थिर व्यापक प्रभु तो वक्री हस्ती वाला और कोई नहीं है। सौ शरण परै जह पायम। जिस मनुख नू प्रभु अपनी शरणी पांदा है, ओही पैंदा है। सिमर सिमर गुण गाए सुनायन। ओ मनुख, परमात्मा दा सिमरन करके उसकी सिफसला करके होना नू भी सुनांदा है। संसै परम नहीं कछ व्यापत। कोई सहम कोई भटकना उस मनुख उते जोर नहीं पा सकती। प्रगट प्रताप ताहू को जापत। क्योंकि उसनू हर थां प्रभु ही प्रभु दिसदा है। उसनू हर थां प्रभु दा ही प्रताप प्रतख दिसदा है। सो साधु एह पहुंचन हारा। जो मनुख इस आत्मक अवस्था ते पहुंचता है उसनू साधु समझ लो। नानक ताकै सद बलहारा। हे नानक आप, मैं उस तो सदा सद के जांदा हाँ। श्लोक तन तन कहा पुकारते माया मोह सब कू। हे भाई, क्यों हर वेले तन इकट्ठा करन ले ही कूकदे रहंदे हो। माया दा मोह ता झूठा ही है। इस तन ने सदा साथ नहीं निभाना। नाम बिहोणे नानका होत जात सब तू। हे नानक, नाम तो जकना रह के सारा जगत ही व्यर्थ जीवन गुजार जांदा है। पवड़ी तद्दा तूर पुनीत तेरे जनुआ। हे परमात्मा, तेरे सेवका दे चरणा दी धूड पवित्र करन वाली हुंदी है। तन त्यो जे रुच या मनुआ। ओ बंदे भागा वाले हन जिन्हां दे मन विच इस धूड़ दी तांग है। तन नहीं बाछै सुरग ना आछै है। अजेहे मनुख इस चरण धूड दे टाकरे ते दुनिया वाला तन नहीं लोड़दे, स्वर्ग दी भी तांग नहीं रखदे। अत प्रिय प्रीत साध राज्य राचै है।
ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਅਤ ਪਿਆਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਧੋੜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਸਤ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਧੰਦੇ ਕਹਾਂ ਵਿਆਪਹਿ ਤਾਹੂ, ਮਾਇਆ ਦਾ ਕੋਈ ਜੰਜਾਲ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ। ਜੋ ਇੱਕ ਛਾੜ ਅਨਕਤ ਹੈ ਨਾ ਜਾਹੂ, ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਓਟ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਜਾ ਕੈ ਹੀਏ ਦਿਓ ਪ੍ਰਭ ਨਾਮ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਵਸਾ ਦਿੱਤਾ, ਨਾਨਕ ਸਾਧ ਪੂਰਨ ਭਗਵਾਨ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਉਹ ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਰੂਪ ਪੂਰੇ ਸੰਤ ਹਨ। ਸਲੋਕ ਅਨਿਕ ਭੇਕ ਅਰ ਅਯਾਨ ਧਿਆਨ, ਮਨ ਹਟ ਮਿਲਿਆਓ ਨਾ ਕੋਏ। ਅਨੇਕਾਂ ਧਾਰਮਿਕ ਭੇਕ ਕਰਕੇ ਧਰਮ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਨਾਲ, ਮਨ ਦੇ ਹੱਠ ਨਾਲ ਸਮਾਧੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਿਰਪਾ ਪਈ ਭਗਤ ਇਆਣੀ ਸੋਏ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਆਪ ਜਿਸ 'ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਹੋਵੇ ਉਹੀ ਭਗਤ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਡੂੰਘੀ ਸਾਂਝ ਪਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਨੰਨਾ ਯਾਨ ਨਹੀਂ ਮੁੱਖ ਬਾਤੋ, ਨਿਰੀਆਂ ਮੂੰਹ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਨੇਕ ਜੁਗਤ ਸ਼ਾਸਤਰ ਕਰ ਪਾਤੋ। ਸ਼ਸਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਅਨੇਕ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਜੁਗਤੀਆਂ ਵਰਤਿਆਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਇਆਨੀ ਸੋਏ ਜਾ ਕੈ ਦ੍ਰਿੜ ਸੋਊ, ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਪ ਦੀਆਂ ਨਿਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਪ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਹਿਤ ਸੁਣਤ ਕਛ ਯੋਗ ਨਾ ਹੋਊ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਉਹੀ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਪੱਕਾ ਨਿਵਾਸ ਬਣੇ। ਯਾਨੀ ਰਹਿਤ ਆਗਿਆ ਦ੍ਰਿੜ ਜਾ ਕੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਰਜਾ ਪੱਕੀ ਟਿਕੀ ਰਹੇ ਉਹੀ ਅਸਲ ਗਿਆਨੀ ਹੈ। ਉਸਨ ਸੀਤ ਸਮਸਰ ਸਭ ਤਾਕੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਤਤ ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਚਾਰੀ, ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਗੁਰੂ ਦੀ ਰਾਹੀਂ ਜਗਤ ਦੇ ਮੂਲ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਵਿਚਾਰਵਾਨ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਨਾਨਕ ਜਾਕੋ ਕਿਰਪਾ ਤਾਰੀ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਉਸਦੀ ਸਾਂਝ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਆਵਨ ਆਏ ਸਿਸ਼ਟ ਮਹਿ ਬਿਨ ਬੂਝੇ ਪਸ ਢੋਰ, ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਕਹਿਣ ਮਾਤਰ ਹੀ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਲਿਆ, ਪਰ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਸਮਝਣ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਪਸ਼ੂ ਡੰਗਰ ਹੀ ਰਹੇ, ਪਸ਼ੂਆਂ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਦੇ ਰਹੇ। ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਸੋ ਬੂਝੈ ਜਾ ਕੈ ਭਾਗ ਮਥੋ, ਹੇ ਨਾਨਕ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਗੁਰੂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਸਮਝਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਵਲੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਚੰਗੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਭਾਗ ਜਾਗ ਪੈਣ। ਪੌੜੀ ਜਾ ਯੁਗ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਕੋ ਆਇਆ, ਮਨੁੱਖ ਇਸ ਜਨਮ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਲਈ ਜਨਮਿਆ ਹੈ। ਜਨਮਤ ਮੋਹਿਓ ਮੋਹਣੀ ਮਾਇਆ, ਪਰ ਜੰਮਦਿਆਂ ਹੀ ਇਸ ਨੂੰ ਠੱਗਣੀ ਮਾਇਆ ਠੱਗ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਗਰਭ ਕੁੰਟ ਮਹਿ ਉਰਦ ਤਪ ਕਰਤੇ, ਇਹ ਆਮ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਜੀਵ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਪੁੱਠੇ ਲਟਕੇ ਹੋਏ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਭਜਨ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਾ ਸਾ ਸਿਮਰਤ ਪ੍ਰਭ ਰਹਿਤੇ, ਉੱਥੇ ਸਵਾਸ ਸਵਾਸ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਸਿਮਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਉਰਜ ਪਰੇ ਜੋ ਛੋੜ ਛਡਾਨਾ, ਪਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਅਜਬ ਮਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਮਾਇਆ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਦੇਵਨ ਹਾਰ ਮਨੈ ਬਿਸਰਾਨਾ, ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਰੇ ਪਦਾਰਥ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਮਨ ਤੋਂ ਭੁਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਧਾਰੋ ਕਿਰਪਾ ਜਿਸੈ ਗੁਸਾਈ, ਉਹ ਮਾਲਕ ਪ੍ਰਭੂ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਉੱਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਤ ਉਤ ਨਾਨਕ ਤਿਸ ਬਿਸਰੋਹ ਨਾਹੀ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਆਖ ਉਸਦੇ ਮਨ ਤੋਂ ਲੋਕ ਪ੍ਰਲੋਕ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਵਿਸਰਦਾ। ਸਲੋਕ ਆਵਤ ਹੁਕਮ ਬਿਨਾਸ, ਹੁਕਮ ਆਗਿਆ ਭਿੰਨ ਨਾ ਕੋਏ, ਜੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਜੰਮਦਾ ਹੈ, ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਰਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਜੀਵ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਆਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਆਵਣ ਜਾਣਾ ਤੈਅ ਮਿਟੈ, ਨਾਨਕ ਜਹਿ ਮਨ ਸੋਏ, ਹੇ ਨਾਨਕ ਸਿਰਫ ਉਸ ਜੀਵ ਦਾ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦਾ ਗੇੜ ਮੁੱਕਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੁਕਮ ਦਾ ਮਾਲਕ ਪ੍ਰਭੂ ਵੱਸਦਾ ਹੈ।
पौड़ी एओ जी बहुत गर्व वासे। ए जीव अनेका जूना विच वास लेंदे हन। मोह मगन मीट जोन फासे। मिठे मोह विच मस्त हो के जूना दे गेड़ विच फस जांदे हन। इन माया त्रै गुण बस कीने। इस माया ने जीवां नू अपने तिन्ना गुणा दे वस विच कर रख्या है। आपन मोह घटे घट दीने। हरेक जीव दे हिरदे विच इसने अपना मोह टिका दिता है। ए साजन कच कहू उपाया। हे सज्जन कोई ऐसा इलाज दस। जाते तरयो बिखम ए माया। जिस नाल मैं इस औखी माया दे मोह रूप समुंदर विच्चों पार लंघ सकां। कर किरपा सतसंग मिलाए। परमात्मा अपनी मेहर करके जिस जीव नू सतसंगत विच मिलांदा है। नानक ताकै निकट ना माए। हे नानक आप माया उस दे नेड़े भी नहीं टुक सकदी। सलोक किरत कमावन शुभ अशुभ कीने तिन प्रभ आ। हरेक जीव विच बैठ के सब चंगे मन दे काम ओ परमात्मा आप कर रहा है। प्रभु ने आप ही किते हन। बस आपन हो करै नानक बिन हर कहां कमात। हे नानक पर मूर्ख मनुख माण करदा है कि मैं करदा हाँ, पर प्रभु दी प्रेरणा तो बिना जीव कुछ नहीं कर सकदा। पौड़ी एक है आप करावन हारा। जीवा पासो चंगे मंदे काम कराण वाला परमात्मा सिर्फ आप ही है। आपे पाप पुन विस्थारा। उसने आप ही चंगे मंदे कम्मा दा खिलारा खिला रहा होया है। इया जुग जित जित आपे लायो। इस मनुखा जन्म विच पाप जन्म दे के जिस जिस पासे परमात्मा आप लांदा है उधर ही जीव लग जांदे हन। सो पायो जो आप दिवायो। जेड़ी मत परमात्मा आप जीवां नू दिंदा है ओही ओहो ग्रहण करदे हन। ऊआ का अंत ना जाने को। उस परमात्मा दे गुणा दा कोई भी जीव अंत नहीं जान सकदा। जो जो करै सो फुन होऊ। जगत विच ओही कुछ हो रहा है जो ओ परमात्मा आप करदा है। एक है ते सगला विस्थारा। ए सारा जगत खिलारा परमात्मा तो ही खिल रहा है। नानक आप सवारण हारा। हे नानक ओ आप ही जीवानु सिद्धि राह पाण वाला है। सलोक राच रहे बनता विनोद कुसुम रंग बिक सोर। असी जीव इस्त्री आदिक दे रंग तमाशां विच मस्त हो रहे हां, पर ए माया दी फूफां कुसुंबे दे रंग वांग खिन भंगर ही है। नानक तै सरणी परो बिनस जाए मैं मोर। हे नानक आख मैं ता उस परमात्मा दी शरण पैंदा हां जिस दी मेहर दे नाल होमे अते ममता दूर हो जांदी है। पौड़ी रे मन बिन हर जहर चो तह तह बंधन पाहे। हे मेरे मन परमात्मा तो बिना होर जिथे जिथे प्रेम पाएगा उथे उथे माया दे बंधन पैणगे। जै बिद कतहू ना छुट्टी है साकत तेउ कमाहे। हरी तो विछड़े बंदे ओही कम करदे हन कि उस तरीके नाल किते भी इना बंधना तो खलासी ना हो सके। हो करते कर्म रत ताको पार अफा। तीर्थ दान आदिक कर्मा दे प्रेमी ए कर्म करके इना दे कित्यां दा मान करदे फिरदे हन। इस होमे दा भार भी असह हुंदा है। प्रीत नहीं जो नाम स्यों त्यों एउ कर्म बिका। जे परमात्मा दे नाम नाल प्यार नहीं बनिया तां ए कर्म विकार रूप हो जांदे हन। बादे जम की जेवरी मीठी माया रंग। मिठी माया दे कोतकां विच फस के जीव जम दी फाही विच बज जांदे हन। भ्रम के मोहे नै बुझ है सो प्रभ सदहू संग। भटकणा विच फसिया होया नू ए समझ नहीं आउंदी कि परमात्मा सदा साडे नाल है। लेखै गणत न छुट्टी है काची पीत न सुध।
ਅਸੀਂ ਜੀਵ ਇੰਨੇ ਮਾਇਆ ਗ੍ਰਸੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਿਤੇ ਕੁਕਰਮਾਂ ਦਾ ਲੇਖਾ ਕੀਤਿਆਂ ਸਾਡੀ ਬਰੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਜਿਸੇ ਬੁਝਾਏ ਨਾਨਕਾ ਤਹਿ ਗੁਰਮੁਖ ਨਿਰਮਲ ਬੁੱਧ। ਹੇ ਨਾਨਕ ਆਖ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਸੂਝ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪੈ ਕੇ ਉਸ ਦੀ ਬੁੱਧੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਟੁੱਟੇ ਬੰਧਨ ਜਾ ਸਕੇ ਹੋਆ ਸਾਧੂ ਸੰਗ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨ ਟੁੱਟਣ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਰਾਤੇ ਰੰਗ ਏਕ ਕੈ ਨਾਨਕ ਗੂੜਾ ਰੰਗ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਜੋ ਇੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਰੰਗ ਐਸਾ ਗੂੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਜੀਠ ਦੇ ਰੰਗ ਵਾਂਗ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਉਤਰਦਾ। ਪੌੜੀ ਰਾਰਾ ਰੰਗ ਹੋ ਈਆ ਮਨ ਆਪਣਾ। ਹੇ ਭਾਈ, ਆਪਣੇ ਇਸ ਮਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗੋ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਜਪੋ ਜਪ ਰਸਨਾ। ਆਪਣੀ ਜੀਵ ਨਾਲ ਸਦਾ ਹਰੀ ਨਾਮ ਦਾ ਜਾਪ ਜਪੋ। ਰੇਰੇ ਦਰਗਹਿ ਕਹਿ ਨ ਕਉ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅਨਾਦਰੀ ਦੇ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਗਾ। ਆਓ ਬੈਠ ਆਦਰ ਸਭ ਦੇਉ। ਸਗੋਂ ਚੰਗਾ ਆਦਰ ਮਿਲੇਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਆਓ ਬੈਠੋ। ਊਆ ਮਹਿਲੀ ਪਾਵੇ ਤੂੰ ਬਾਸਾ। ਹੇ ਭਾਈ, ਜੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਮਨ ਰੰਗ ਲੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾਣਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਜਨਮ ਮਰਨ ਨਹਿ ਹੋਏ ਬਿਨਾਸਾ। ਨਾ ਤੇਰਾ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦਾ ਗੇੜ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕਦੇ ਆਤਮਕ ਮੌਤ ਹੋਵੇਗੀ। ਮਸਤ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਤੁਰ ਜਾਕੈ। ਪਰ ਤੁਰੋਂ ਹੀ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਿਹਰ ਦਾ ਲੇਖ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ। ਹਰ ਸੰਪੈ ਨਾਨਕ ਕਰ ਤਾਂ ਕੈ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਉਸਦੇ ਹੀ ਹਿਰਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਾਮ ਧਨ ਇਕੱਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਲਾਲਚ ਝੂਠ ਵਿਕਾਰ ਮੋਹ ਵਿਆਪਤ ਮੂੜੇ ਅੰਧ। ਉਹਨਾਂ ਗਿਆਨਹੀਨ ਮੂਰਖਾਂ ਉੱਤੇ ਲਾਲਚ ਝੂਠ ਵਿਕਾਰ ਮੋਹ ਆਦਿਕ ਜ਼ੋਰ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਲਾਗ ਭਰੇ ਦੁਰਗੰਧ ਸਿਉਂ ਨਾਨਕ ਮਾਇਆ ਬੰਦ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜੋ ਮਨੁੱਖ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਮੰਦੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਲੱਲਾ ਲਪਟ ਬਿਖੈ ਰਸ ਰਾਤੇ। ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਸੁਆਦਾਂ ਨਾਲ ਚਿੰਬੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਉਹ ਬੁੱਧ ਮਾਇਆ ਮੱਧ ਮਾਤੇ। ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖ ਮਾਇਆ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੁੱਧੀ ਉੱਤੇ ਹੋਮੇ ਦਾ ਪਰਦਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਈਆ ਮਾਇਆ ਮਹਿ ਜਨਮਹਿ ਮਰਣਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਮਾਇਆ ਵਿੱਚ ਫਸ ਕੇ ਉਹ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੇ ਗੇੜ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਹੁਕਮ ਤਿਵੇ ਤਿਉਂ ਕਰਨਾ। ਪਰ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੀ ਵਸ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਹੀ ਜੀਵ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਕਉ ਊਣ ਨਾ ਕਉ ਪੂਰਾ। ਆਪਣੀ ਚਤੁਰਾਈ ਨਾਲ ਨਾ ਕੋਈ ਜੀਵ ਪੂਰਨ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਉ ਸੁਗਰ ਨਾ ਕਉ ਮੂਰਾ। ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਬਲ ਆਸਰੇ ਸਿਆਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਮੂਰਖ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿਤ ਜਿਤ ਲਾਭ ਹੋ ਤਿਤ ਤਿਤ ਲੱਗਣਾ। ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਜਿਸ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਦਾ ਹੈ ਉੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹੀ ਉਹ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਨਾਨਕ ਠਾਕੁਰ ਸਦਾ ਅਲਪਣਾ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਇਹ ਕੈਸੀ ਅਚਰਜ ਖੇਡ ਹੈ, ਸਭ ਜੀਵਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪਾਲਣਹਾਰ ਪ੍ਰਭੂ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਆਪ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਲਾਲ ਗੋਪਾਲ ਗੋਬਿੰਦ ਪ੍ਰਭ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰ ਅਥਾਹ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਭ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦਾ ਰੱਖਿਅਕ ਹੈ, ਸਭ ਦੀ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਉਸਦਾ ਭੇਤ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਵੱਡੇ ਜਿਗਰੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਸਮਝੋ ਜਿਸਦੀ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਦੂਸਰ ਨਾ ਹੀ ਅਵਰ ਕੋ ਨਾਨਕ ਵੇ ਪਰਵਾਹ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਕੋਈ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਫਿਕਰ ਉਸਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਟੁੱਕਦੇ, ਉਸ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦੂਜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਲੱਲਾ ਤਾ ਕੈ ਲਵੇ ਨਾ ਕਉ। ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਏਕਹਿ ਆਪ ਅਵਰ ਨੈ ਹੋਉ। ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਹੈ, ਆਪ ਹੀ ਹੈ,
उस वर्गा होर कोई नहीं है। होवन हार होत सद आया, सदा तो ही ओ प्रभु होन वाला चलिया आ रहा है। ऊहा का अंत ना काहू पाया, किसे ने उस दी हस्ती दा अखीला बन्ना नहीं लभ्या। कीट हस्त मह पूर समाने, कीड़ी तो लैके हाथी तक सब विच पूर्ण तौर ते ओ परमात्मा व्यापक है। प्रगट पुरख सब ठाऊ जाने, ओ सर्व व्यापक परमात्मा हर था प्रतक जाप रहा है। जाको दीनो हर रस अपना, जिस बंदे नू प्रभु ने अपने नाम दा स्वाद बख्शिया है। नानक गुरमुख हर हर तै चपना, हे नानक ओ बंदा गुरु दी शरण पै के सदा उस वाहिगुरु दा नाम जपदा है। सलोक आत्म रस जह जानिया हर रंग सहजे मान, जेड़े बंदे अडोल अवस्था विच टेक के प्रभु दी याद दा स्वाद माणदे हन, जिन्हां ने आत्मक आनंद नाल सांझ पाई है। नानक धन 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 जन आए ते परवान, हे नानक ओ भागा वाले हन उन्हां दा ही आना जगत विच सफल है। पौड़ी आया सफलताहु को गणिए, जगत विच उसे मनुख दा आना नेपरे चढ़िया जानो। जास रसन हर हर जस भन्नीए, जिसदी जीव सदा परमात्मा दी सिफ सलाह करदी है। आए बसै साधु कै संगे, जेड़े बंदे गुरु दी हजूरी विच आ टिकदे हन, अनदिन नाम त्यावह रंगे, ओ हर वेले प्यार नाल परमात्मा दा नाम सिमरदे हन। आवत सो जन नाम मह राता, जिस मनुख उत्ते सिरजनहार दी मेहर किरपा होई, जाको दया मया विदाता, ओ सदा परमात्मा दे नाम विच मस्त रहिंदा है। एक कह आवन फिर जोन ना आया, जगत विच उसदा जन्म इको वारी हुंदा है, ओ मुड़ मुड़ के जूना विच नहीं आउंदा। नानक हर कै दर्स समाया, हे नानक जेड़ा मनुख परमात्मा दे दीदार विच लीन रहिंदा है। सलोक जास जपत मन होए आनंद, बिन सह दूजा पाओ, जिस प्रभु दा नाम जपदियां मन विच आनंद पैदा हुंदा है, प्रभु तो लांबे किसे होर दा मोह दूर हो सकदा है। दुख दर्द तृष्णा बूझै नानक नाम समाओ, हे नानक जिस दा नाम जप के माया दा लालच अते लालच तो पैदा होया दुख कलेश मिट जांदा है, उस दे नाम विच टिके रहो। पौड़ी चैया यारो दुरमत दो, हे भाई भैड़ी मत ते माया दा प्यार साड़ दियो, तिसे त्याग सुख सहजे सो, इसनू त्याग के ही सुख विच अडोल अवस्था विच टिके रहोगे। यया जाए परो संत सरणा, जाके संता दी शरणी पै जाओ, जह आसर या भव जल तरना, इसे आसरे इस संसार समुद्र विचों सही सलामत पार लग सकते हाँ। यया जन्म न आवै सो, ओ मनुख मुड़ मुड़ के जन्म विच नहीं आउंदा, एक नाम लै मन है परो, जेड़ा बंदा एक परमात्मा दा नाम लैके अपने मन विच परो लैंदा है। यया जन्म न हारिए गुरपूरे की टेक, पूरे गुरु दा आसरा लैके मनुखा जन्म व्यर्थ नहीं जांदा, नानक तह सुख पाया जा कै ही रह एक। हे नानक जिस मनुख दे हिरदे विच एक प्रभु वस पिया है, उसने आत्मक आनंद हासिल कर लिया है। सलोक अंतर मन तन बस रहे ईत ऊत के मीत, जिस मनुख नू पूरा गुरु लोक परलोक दा साथ देन वाला परमात्मा नेड़े विखा देंदा है, परमात्मा उस मनुख दे मन तन विच हर वेले वस पैंदा है। गुरपूरे उपदेसिया नानक जपिए नीत, हे नानक ऐसे परमात्मा नू सदा सिमरदे रहना चाहिदा है। पौड़ी अनदिन सिमरो तास को जो अंत सहाई होए, जो परमात्मा अखीर समय सहायता करदा है उसनू हर वेले याद रखो। एह बिख्या दिन चार छे छाड़ चलियो सब कोए,
ਇਹ ਮਾਇਆ ਤਾਂ 10 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਸਾਥਣ ਹੈ। ਹਰੇਕ ਜੀਵ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਾਕੋ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਸੁਤ ਧੀਆ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਧੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਾਥੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗ੍ਰਹਿ ਬਨਤਾ ਕਛ ਸੰਗ ਨਾ ਲੀਆ, ਘਰ ਇਸਤਰੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ੈ ਕੋਈ ਵੀ ਜੀਵ ਇੱਥੋਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਐਸੀ ਸੰਚ ਜੋ ਬਿਨਸਤ ਨਾਹੀਂ, ਹੇ ਭਾਈ ਅਜਿਹੀ ਰਾਸ ਪੂੰਜੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰ ਜਿਸ ਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਪਤ ਸੇਤੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾਹੀ, ਅਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਉਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਕੇ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੱਢ ਸਕੇ। ਸਾਧ ਸੰਗ ਕਲ ਕੀਰਤਨ ਗਾਇਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਲੈ ਕੇ ਸਤਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਿਫਸਲਾ ਕੀਤੀ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਬਹੁਰ ਨਾ ਆਇਆ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਉਹ ਮੁੜ ਕੇ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੇ ਗੇੜ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਸਲੋਕ ਅਤਿ ਸੁੰਦਰ ਕੁਲੀਨ ਚਤੁਰ ਮੁਖ ਇਆਨੀ ਧਨਵੰਤ। ਜੇ ਕੋਈ ਬੜੇ ਸੁੰਦਰ ਚੰਗੀ ਕੁਲ ਵਾਲੇ ਸਿਆਣੇ ਗਿਆਨਵਾਨ ਅਤੇ ਧਨਵਾਨ ਬੰਦੇ ਵੀ ਹੋਣ, ਮ੍ਰਿਤਕ ਕਹੀਏ ਨਾਨਕਾ ਜੈ ਪ੍ਰੀਤ ਨਹੀਂ ਭਗਵੰਤ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭਗਵਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਮੁਰਦੇ ਹੀ ਆਖੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਭਾਵ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਰੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਗੰਗਾ ਖੱਟ ਸ਼ਾਸਤਰ ਹੋਏ ਅੰਗਾਤਾ, ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ 6 ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਦਾ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਪੂਰਕ ਕੁੰਭਕ ਰੇਚਕ ਕਰਮਾਤਾ। ਪ੍ਰਾਣਾਯਾਮ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਵਿੱਚ ਸਵਾਸ ਉੱਪਰ ਚਾੜਨ, ਰੋਕ ਰੱਖਣ ਅਤੇ ਹੇਠਾਂ ਉਤਰਨ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ। ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਤੀਰਥ ਇਸ਼ਨਾਨੀ, ਧਾਰਮਿਕ ਚਰਚਾ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਸਮਾਧੀਆਂ ਲਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ। ਸੋਮ ਪਾਕ ਅਪਰਸ ਉਦਿਆਨੀ, ਸੁੱਚ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਣੀ ਹੱਥੀਂ ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ। ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੰਗ ਮਨ ਨਹੀਂ ਹੇਤਾ, ਪਰ ਜੇ ਉਸਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਕਛ ਕੀਨੋ ਸੋ ਅਨੇਤਾ, ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਜੋ ਵੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਹੀ ਵਿਅਰਥ ਕੀਤਾ। ਉਆ ਤੇ ਉੱਤਮ ਗਣਿਓ ਚੰਡਾਲਾ, ਉਸ ਨਾਲੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੀਵੀਂ ਜਾਤ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ। ਨਾਨਕ ਜੈ ਮਨ ਵਸੈ ਗੋਪਾਲਾ, ਹੇ ਨਾਨਕ ਆਖ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਵਸਦੇ। ਸਲੋਕ ਕੁੰਟ ਚਾਰ ਦੈ ਦਿਸ ਭਰਮੇ ਕਰਮ ਕੀਰਤ ਕੀ ਰੇਖ, ਜੀਵ ਆਪਣੇ ਕੀਤੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਚਾਰੋ ਤਰਫਾਂ ਵਿੱਚ ਦਸਾਂ ਦਿਸ਼ਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਭਟਕਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹਨ। ਸੁਖ ਦੁੱਖ ਮੁਕਤ ਜੋਨ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਓ ਲੇਖ, ਹੇ ਨਾਨਕ, ਪਰ ਲਿਖੇ ਲੇਖ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਸੁੱਖ ਦੁੱਖ ਮੁਕਤੀ ਜਾਂ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੇ ਗੇੜ ਮਿਲਦੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਕੱਕਾ ਕਾਰਨ ਕਰਤਾ ਸੋ, ਕਰਤਾਰ ਆਪ ਹੀ ਜਗਤ ਦੀ ਕਾਰ ਦਾ ਸਬੱਬ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਲਿਖਿਓ ਲੇਖ ਨਾ ਮੇਟਤ ਕੋ, ਕੋਈ ਜੀਵ ਉਸਦੇ ਲਿਖੇ ਲੇਖ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਟਾ ਸਕਦਾ। ਨਹੀਂ ਹੋਤ ਕਛ ਦੋ ਬਾਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੰਮ ਉਹ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਉਸਨੂੰ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਠੀਕ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਕਰਨੇ ਹਾਰ ਨਾ ਭੁੱਲਣ ਹਾਰਾ, ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਭੁੱਲਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਾਹੂ ਪੰਥ ਦਿਖਾਰੈ ਆਪੈ, ਕਿਸੇ ਜੀਵ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਵਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਕਾਹੂ ਉਦਿਆਨ ਭਰਮਤ ਪਛਤਾਪੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਭਟਕਾ ਕੇ ਪਛਤਾਵੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਪਣ ਖੇਲ ਆਪ ਹੀ ਕੀਨੋ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਖੇਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਜੋ ਜੋ ਦੀਨੋ ਸੋ ਨਾਨਕ ਲੀਨੋ, ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜੋ ਕੁਝ ਉਹ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਖਾਤ ਖਰਚਤ ਬਿਲਛਤ ਰਹੇ ਟੋਟ ਨਾ ਜਾਹੇ ਭੰਡਾ, ਉਹਨਾਂ ਪਾਸ ਸਿਫਸਲਾ ਦੇ ਇੰਨੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਂਦੇ ਖਰਚਦੇ ਮਾਣਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ। ਹਰ ਹਰ ਜਪਤ ਅਨੇਕ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਹੇ ਸੁਮਾ, ਹੇ ਨਾਨਕ, ਅਨੇਕ ਜੀਵ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਖੱਖਾ ਖੂਨਾ ਕੱਚ ਨਹੀਂ
तिस समरथ कै पाहे। परमात्मा सब ताकतां दा मालक है, उस दे पास किसे चीज की कमी नहीं। जो देना सो दे रहो, भावै तै तै जाहे। उस दे भगत जन उसकी रजा विच तुरदे हन, उन्हां नूं उह सब कुछ देंदा है। खर्च खजाना नाम धन, इया भगतन की रास। प्रभु दा नाम धन भगतां दी रास पूंजी है, इसे खजाने नूं उह सदा वरतदे हन। खिमा गरीबी आनंद सहज, जपत रहै गुणतास। ओ सदा गुणा दे खजाने प्रभु नूं सिमरदे हन, अते उन्हां दे अंदर खिमा, निम्रता, आत्मिक आनंद अते अडोलता आदिक गुण पलरदे हन। खेलै बिकसै आनंद स्यों, जाको होत कृपाल। जिन्हां उत्ते ओ कृपा करदा है, ओह आत्मक आनंद नाल जीवन दी खेड खेडदे हन अते सदा ही खिड़े रहिंदे हन। सदीव गनीव सुहावणे, राम नाम ग्रह माल। ओह सदा ही तनाड़ हन, उन्हां दे मत्थे चमकदे हन, क्योंकि उन्हां दे हिरदे घर विच बेअंत नाम धन है। खेद ना दुख ना डानत है, जा को नदर करी। जिन्हां उत्ते प्रभु मेहर दी नज़र करदा है, उन्हां दी आत्मा नूं कोई कलेश नहीं हुंदा, कोई दुख नहीं। जीवन वर्ज विच उन्हां नूं कोई जिम्मेवारी चट्टी नहीं जापदी। नानक जो प्रभ भाणिया, पूरी तिना परी। हे नानक, जिहड़े मनुख प्रभु नूं चंगे लगदे हन, जीवन वणज विच ओह कामयाब हो जांदे हन। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सलोक गणमिन देखो मने माहे, सर पर चलणो लोग। हे भाई, मन विच चंगी तरह विचार करके देख लो, सारा जगत जरूर आपो अपनी वारी इत्थों तुर जाएगा। फिर नासवंत दियां आसां क्यों करदे हो। आस अनित गुरमुख मिटै, नानक नाम अरो। हे नानक, परमात्मा दा नाम मनुख दे मन नूं आसा आदिक दे रोग तों बचा लैंदा है। गुरु दी शरण पै के नासवंत पदार्थां दी आस मिट जांदी है। पौड़ी गग्गा गोविंद गुण रवो, सास सास जप नीत। हे मित्र, स्वास स्वास सदा उस गोविंद दा नाम जपो, प्रभु दे गुण चेते करदे रहो। कहां बिसासा देह का, बिलम न करहो मीत। हे भाई, इस शरीर दा कोई परवासा नहीं, परमात्मा दे गुण चेते करन च ढिल ना करनी। नह बारक नह जोबणै, नह बिरदी कछ बंद। बालपन होवे, जवानी होवे, बुढ़ापा होवे, मौत नूं आन तों किसे वेले भी कोई रुकावट नहीं है। ओह बेरा ना बूझिए, जो आए परे जम फंद। उस वेले दा पता नहीं लग सकदा, जदों जम दा रस्सा गल विच आ पैंदा है। ज्ञानी ध्यानी चतर भेख, रहन नहीं एह ठाए। वेखो ज्ञानवान होण, सुरती जोड़न वाले होण, स्याणे होण, किसी ने भी इस थां सदा टिके नहीं रहना। छाड़ छाड़ सगली गई, मोड़ तहां लपटाहे। मूरख ही उन्हां पदार्थां नूं जफ्फा मारदे हन, जिन्हां नूं आपो अपनी वारी सारी लुकाई छड गई। गुर प्रसाद सिमरत रहै, जाहू मस्तक भाग। जिस मनुख दे मत्थे उत्ते भागा दा लेख उगड़े, ओह गुरु दी कृपा दे नाल सदा परमात्मा दा नाम सिमरदा रहिंदा है। नानक आए सफलते, जा को प्रिय है सुहाग। हे नानक, जिन्हां नूं प्यारे परमात्मा दा सुहाग खसमाना नसीब हुंदा है, उन्हां दा ही जगत विच आना मुबारक है। सलोक कोखे शास्त्र वेद सब, आन ना कथ तो कोए। सारे वेद शास्त्र विचार वेखे हन, इन्हां विचों कोई भी ये नहीं आखदा कि परमात्मा तो बिना कोई होर भी सदा थिर रहन वाला है। आदि जुगादी हुण होवत, नानक एकै सोए। हे नानक, एक वाहिगुरु ही है जो जगत दे शुरू तो है, जुगा दे शुरू तो ही है, हुण भी है अते अगे भी रहेगा। पौड़ी कग्गा कालोह मनै एह, बिन हर दूसर नाहे।
हे भाई, अपने मन विच पक्का कर लवो कि परमात्मा तो बिना कोई होर सदा थिर नहीं है। ना होआ ना होवना जत कत ओही समाही। ना कोई हुण तक होया है ना ही होएगा। हर थां ओ परमात्मा ही मौजूद है। कुलह तो मन जो आवै सरना। हे मन, जे तू सदा थिर हरि दी शरण पे ता ही रस माणेगा। नाम तत् कल मैं पुनः चरणा। इस मनुखा जन्म विच एक परमात्मा दा नाम ही है जो किते विकारा दा प्रभाव मिटा सकदा है। काल काल अनेक पछुताव है। अनेका ही बंदे हरि सिमरन तो बिना होर कालना काल के आखर पछतांदे ही हन। बिन हर भगत कहां थित पाव है। परमात्मा दी भगती तो बिना होर किते भी मन नू शांति नहीं मिलदी। कोल महारस अमृत तह पिया। उसने महारस वाला अत स्वादला नाम अमृत कोल के पी लिया। भाव उसने बड़े प्रेम नाल नाम जपया जिस विचों अजिहा स्वाद आया जिमें किसे अत मिठे शरबत आदिक विचों आंदा है। नानक हर गुर जाको दिया। हे नानक, गुरु ने जिसनु हरि नाम दी दात दे दिती। सलोक इन काले सब दिवस सास नह बढ़न घटन तिल सा। ओ परमात्मा, जीव दी उम्र दे सारे दिन स्वास गिन के ही जीव नु जगत विच भेजदा है। उस गिनती नालो एक तिल जितना भी वादा काटा नहीं हुंदा। जीवन लो रह परम मोह नानक तेउ गवार। हे नानक, ओ बंदे मूर्ख हन जो मोह दी भटकना विच पै के परमात्मा वल्लों मिली उम्र नालों वधीक जीवना लोड़दे हन। पौड़ी नन्ना नासै काल तह जो साकत प्रभ की। मौत दा डर उन्हां बंदियां नूं ग्रसदा है जिन्हां नूं प्रभु ने अपने नालों विछोड़ दिता है। अनिक जोन जन्मै मर है आत्म राम ना चीन। उन्हां ने व्यापक प्रभु नूं नहीं पछाणिया अते ओ अनेका जुन्ना विच जन्मदे मरदे रहिंदे हन। ज्ञान ध्यान ताहू को आए। मौत दा सहम ला के प्रभु नाल सांझ उन्हां ने ही पाई है। कर किरपा जै आप दिवाए। प्रभु विच सुरती उन्हां ने ही जोड़ी जिन्हां नूं प्रभु ने मेहर करके यह दात दित्ती। नणती नणी नहीं को छूटै। सोचा सोचा भी इस होनी तो कोई बंदा नहीं बच सकता। काची गागर सर पर फूटै। ये शरीर कच्चा कड़ा है इसने जरूर टूटना है। सो जीवत जह जीवत जपया। कोई लंबी उम्र जी गया कोई थोड़ी। उसे नू ही जिउंदा समझो जिसने जिउंदे परमात्मा दा सिमरन कीता। प्रगट पए नानक नह छपया। हे नानक, सिमरन करन वाला मनुख लुकिया नहीं रहिंदा। जगत विच नामना भी खटदा है। सलोक चित चित वो चरनार बिंद ऊद कवल बिकसांत। मैं ता अपने चित विच प्रभु दे सोने चरण टिकांदा हाँ। जो जीव ये काम करदा है उसदा माया वाले पासे उल्टिया मन कोल फुल वांग खिड़ पैंदा है। प्रगट पे आपे गोबिंद नानक संत मतांत। हे नानक, गुरु दी सिख्या नाल गोबिंद आप ही उसदे हिरदे विच आ प्रगटदा है। पौड़ी चचा चरण कमल गुर लागा। धन धन उआ दिन संजोग सभागा। ओ दिन भागा वाले ओ समा भागा वाला समझो जदों किसे जीव दा मत्था गुरु दे सोने चरणा उत्ते लगे। चार कुंड दै दिस भ्रम आयो। प्रभु दी दीदार दी खातर जीव चोही तरफी दसी पासी भी भटक आवे तद भी सफलता नहीं हुंदी। पै किरपा तब दर्शन पायो। दीदार तदों ही हुंदा है जदों उसकी मेहर होवे अते मेहर होया गुरु दी संगत मिलदी है। चार विचार बिनस्यो सब दुआ।
विचार स्वच्छ हो जाते हैं, माया का प्यार सारा ही मुक जाता है। सार संग मन निर्मल हुआ, गुरु की संगत विच मन पवित्र हो जाता है। चिंत विसारी एक दिसतेता, नानक ज्ञान अंजन जह नेत्रा। गुरु की बख्शी सूझ का सुरमा जिस दियां अखां विच पैंदा है, उसनू हर थां एक परमात्मा का ही दर्शन हुंदा है। वह होर सारिया चितवनियां विसार दिंदा है अते एक परमात्मा का ही चितवन करता है। सलोक छाती शीतल मन सुखी, छंत गोविंद गुण गाए। तेरी सिफसला दी बाणी गा के मेरे दिल विच ठंड पै जाए, मेरा मन सुखी हो जाए। ऐसी कृपा करो प्रभ, नानक दास दसाए। हे नानक आख, हे परमात्मा, मैं तेरे दासा दा दास हाँ, मेरे ते अजेही मेहर कर। पौड़ी छछा छोहरे दास तुम्हारे, मैं तेरा दास हाँ, तेरा बच्चा हाँ। दास दासन के पानी हारे, मेहर कर तेरे दासा दे दास दा मैं पानी भरन वाला बना। भाव उन्हां दी सेवा विच मैनू आनंद प्रतीत होवे। छछा छार होत तेरे संता, मैं तेरे संत जना दी चरणा दी धूड़ हो जावा। अपनी कृपा करो भगवंता, हे भगवान अपनी मेहर कर। छाड़ सियाणप बहुत चतुराई, हे मन सारी चतुराई सियाणप छड़ के संत जना दा आसरा फड़। संतन की मन टेक टिकाई, संत जन जिस मनुख दी सहायता करदे हन। छार की पुत्री परम गत पाई, नानक जाको संत सहाई। हे नानक उसदा भी ए शरीर तां भावें मिट्टी दा पुतला है, पर इस विच ओ उच्ची तो उच्ची आत्मक अवस्था हासिल कर लैंदा है। सलोक जोर जुलम फूलै घणो, काची देह बिका। जेड़े बंदे दूजिया उत्ते धक्का जुलम करके बड़ा माण करदे हन, शरीर तां उहनां दा भी नासवंत है। उहनां दा नासवंत शरीर व्यर्थ चला जांदा है। ओम बुद्ध बंधन परे, नानक नाम छुटा। ओ मैं वड्डा करन वाली मत दे बंधना विच जकड़े रहंदे हन। हे नानक इन्हां बंधना तों प्रभु दा नाम ही छुड़ा सकदा है। पौड़ी जज्जा जाने हो कछ हुआ, जो मनुख ए समझन लग पैंदा है कि मैं वड्डा बन गया हाँ। बाद्यो जो नलनी भ्रम सूआ, ओ इस होमे विच यूं बज जांदा है जिमें तोता चोगे दे भुलेखे विच ननली नाल फड़िया जांदा है। जो जाने हो भगत ज्ञानी, जदों मनुख ए समझदा है कि मैं भगत हो गया हाँ, मैं ज्ञानवान बन गया हाँ। आगे ठाकुर तिल नहीं माणी, ता आगा प्रभु ने उसदी इस होमे दा मुल रत्ता भी नहीं पाणा हुंदा। जो जाने मैं कथनी करता, जदों मनुख ए समझ लैंदा है कि मैं चंगे धार्मिक व्याख्यान कर लैंदा हाँ। व्यापारी बसदा जो फिरता, ता ओ एक फेरी वाले व्यापारी वांग ही धरती उत्ते तुरिया फिरदा है। जिमें फेरी वाला सौदा होरना अगे ही वेचता है, तिवें ए भी आप कोई आत्मक लाभ नहीं खटदा। साध संग जय हो मैं मारी, जिस मनुख ने साध संगत विच जा के अपनी होमे दा नास किता है। नानक ताको मिले मुरारी, हे नानक उसे नू परमात्मा मिलदा है। सलोक चाला गे उठ नाम जप, निस बासुर आराध। अमृत वेले उठ के प्रभु दा नाम जप, इतना ही नहीं दिन रात हर वेले याद कर। का रहा तुझे न व्यापेई, नानक मिटे उपाद। हे नानक आख, हे पाई कोई चिंता फिकर तेरे उत्ते जोर नहीं पा सकेगा। तेरे अंदरों वैर विरोध झगड़े वाला सुभाव ही मिट जाएगा। पौड़ी झज्जा चूरण मिटै तुम्हारो, राम नाम स्यो कर व्यवहारो।
हे वणजारे जीव परमात्मा दे नाम नाल वरज कर, तेरा हर किस्म दा चिंता फिकर मिट जाएगा। चूरत चूरत साकत मुआ, प्रभु नाल विछड़िया बंदा चिंता चोरिया विच ही आत्मक मोते मरिया रहिंदा है। जाके हृदय होत पाओ बीया, क्योंकि उसदे हिरदे विच परमात्मा नू विसार के माया दा प्यार बनिया हुंदा है। चरै कसंबल पाप तेरे मनुआ, अमृत कथा संत संग सुनुआ। हे भाई साध संगत विच जाके परमात्मा दी आत्मक जीवन देन वाली सिर सलाह सुनिया, तेरे मन विचों सारे पाप विकार झड़ जाणगे। चरै काम क्रोध दुरुस्ताई, नानक जाको कृपा कुसाई। हे नानक जिस मनुख उत्ते सृष्टि दा मालक प्रभु मेहर करदा है, उसदे अंदर नाम वसदा है अते उसदे सारे काम क्रोध आदि सारे वैरी नाश हो जांदे हन। सलोक वतन करो तुम अनेक बिद, रहन ना पाव हो मीत। हे मित्र बेशक अनेक तरह दे जतन तुसी कर वेखो, इत्थे सदा लई टिके नहीं रह सकदे। जीवत रहो हर हर भजो हो, नानक नाम प्रीत। हे नानक आप जे परमात्मा दे नाम विच प्यार पाओगे, जे सदा हरी नाम सिमरोगे ता आत्मक जीवन मिलेगा। पवड़ी जंजा जानो दृढ़ सही, बिनस जात एह हेत। हे भाई ये गल पक्की समझ लवो कि दुनिया वाले मोह नाश हो जाणगे। गणती गणो ना गण सको, ऊठ सिधारे केत। किन्ने को जीव जगत तो चले गए हन, ये गिनती ना मैं करदा हाँ ना ही कर सकदा हाँ। यो पेखो सो बिनस तो का स्यो करिए संग, जो कुछ मैं अखी वेख रहा हाँ ओ नासवंत है, फिर पीड़ी प्रीत किस दे नाल पाई जाए। यानो इया बिद सही, चित झूठ्यो माया रंग। हे मेरे चित यूं ठीक जान कि माया नाल प्यार झूठा है। नानत सोई संत सोए, भ्रम कै की चत भिन। अजिहे मनुख माया वाली भटकना तो बच जाते हैं। एहो जिहा बंदा ही संत है, ओही सही जीवन नू समझदा है। अंत कूप ते तै कढ़ो, जय हो वै सू प्रसन्न। हे प्रभु जिस बंदे उत्ते तू त्रुटदा है, उसनू मोह दे अन्ने हनेरे खूह विचों काढ लैंदा है। ना के हाथ समर्थ ते करण करणै जोग, जिस दे हाथ विच ही ए करण दी समर्था है अते जो सारे सबब बनान जोगा भी है। नानक ते उस्तत करो वाहु कियो संजोग। हे नानक आ मैं उस प्रभु दी सिफसला करदा हाँ जो मेहर करके सिफसला करन दा ए सबब मेरे वास्ते बनांदा है। सलोक टूटे बंधन जन्म मरण, साध सेव सुख पाए। उस दे ओ मोह बंधन टूट जांदे हन जो जन्म मरण दे गेड़ विच पांदे हन। ओ मनुख गुरु दी सेवा करके आत्मक आनंद प्राप्त करदा है। नानक मनो ना बिसरै गुण निद गोबिंद राय। हे नानक गुणा दा खजाना गोबिंद, जिस मनुख दे मन तो कदे भी भुलदा नहीं। पौड़ी टहल करो तो एक की, जाते बिरथा ना कोई। हे भाई सिर्फ एक परमात्मा दी सेवा भक्ति करो, जिस दे दर तो कोई जाचक खाली नहीं जांदा। मन तन मुख ही है बसै, जो चाहो सो होए। जे तुहाडे मन विच तन विच मूह विच हिरदे विच प्रभु वस पे तां मूह मंगिया पदार्थ मिलेगा। टहल महल तां को मिलै, जा को साथ कृपाल। पर ए सेवा भक्ति दा मौका उसे नू मिलदा है जिस उते गुरु दयाल होवे। साधु संगत तो बसै जो आपन होए दयाल, अते गुरु दी संगत विच मनुख उदो टिकदा है जे प्रभु आप कृपा करे। टोहे टाहे बो पवन, बिन नामे सुख नाहे। असा सारे थां भाल के वेख ले हन, प्रभु दे भजन तो बिना आत्मक सुख
किते भी नहीं है। तले जाम के दूत तह जू साधु संग समाहे। जेड़े बंदे गुरु की हजूरी विच आपा लीन कर लेंदे हन उना तो तां जमदूत भी लांबे हो जांदे हन, भाव उना नू मौत दा डर भी पो नहीं सकदा। बार बार जाओ संत सदके, मैं मुड़ मुड़ के गुरु तो कुर्बान जांदा हाँ, नानक पाप विनासे कद के। हे नानक आप जेड़ा मनुख गुरु दे दर ते आ डिगदा है उस दे कई जन्मां दे किते मंद कर्मां दे संस्कार नास हो जांदे हन। सलोक ठाक न होती तिन्हें दर जय होवे सो प्रसन्न। हे प्रभु जिन्हां उत्ते तू मेहर करदा है उन्हां दे राह विच तेरे दर ते पहुंचन लग्यां कोई रोक नहीं पैंदी, कोई विकार उन्हां नू प्रभु चरणां विच जुड़न तो रोक नहीं सकदा। जो जन प्रभ अपने करे नानक ते तन तन। हे नानक आख ओ बंदे बड़े भागा वाले हन जिन्हां नू प्रभु ने अपना बना लिया है। पौड़ी ठठा मनुआ ठाहे नाही, जो सगल त्याग एक कै लिपटाही। जो मनुख माया दे सारे मोह त्याग के सिर्फ प्रभु चरणा विच जुड़े रहिंदे हन ओह फिर मायक पदार्था दी खातर किसी दा दिल नहीं दुखांदे। ठहक ठहक माया संग मूए, पर जो मनुख माया दे मोह विच फस के माया दी खातर दूजा नाल वैर विरोध बना बना के आत्मक मौत सहेड़दे हन उआ कै कुसल ना कतहु हुए। उना दे अंदर कदे आत्मक आनंद नहीं आ सकदा। ठांड परी संतै संग बसिया, जेड़ा मनुख गुरमुखा दी संगत विच निवास करदा है उस दे मन विच ठंड पई रहिंदी है। अमृत नाम तहां जिया रसिया, प्रभु दा आत्मक अमृता देन वाला नाम उस दी जिंद विच रच जांदा है। ठाकुर अपने जो जन पाया, जो मनुख प्यारे परमात्मा नू चंगा लग पैंदा है नानक उआ का मन सीत लाया। हे नानक उसदा मन माया दी तिश्ना रूप अग तो बच के सदा शांत रहिंदा है। सलोक डंडोत बंधन अनक बार सर्ब कला समरथ। हे सारियां ताकता रखण वाले परमात्मा मैं अनेकां वारी तेनू डंडे दी तरह लेट के नमस्कार करदा हाँ, डोलन ते राखो प्रभु नानक दे कर हाथ। हे नानक यूं अरदास कर, हे परमात्मा मैनू माया दे मोह विच तिड़कण तो अपना हाथ दे के बचा लै। पौड़ी डड्डा डेरा ए नहीं जै डेरा तह जान। हे भाई ए संसार तेरा सदा टिक रहण वाली थां नहीं है, उस टिकाने नू पछाण जेड़ा असल पक्की रिहायश वाला घर है। उआ डेरा का संजमो गुर कै शबद पछाण, गुरु दे शब्द विच जुड़ के ए सूझ हासिल कर के उस घर विच सदा टिके रहण दी की जुगत है। या डेरा को श्रम कर कालै, मनुख इस दुनियावी डेरे दी खातर बड़ी मेहनत करके काला कालदा है। जाका तसू नहीं संग चालै, पर मौत आया इसदा रत्ता भर भी उस दे नाल नहीं जांदा। वा डेरा की सो मित जाणै, उस सदीवी टिकाने दी रीत मर्यादा दी सिर्फ उस मनुख नू समझ पैंदी है। जाको दृष्ट पूर्ण भगवानै, जिस उते पूर्ण प्रभु दी मेहर दी नज़र हुंदी है। डेरा नहचल सच साध संग पाया, साध संगत विच आके जो मनुख सदीवी अटल आत्मक आनंद वाला टिकाणा लभ लैंदे हन नानक ते जन नह डोलाया। हे नानक उना दा मन इस नासवास संसार दे घरां आदिक दी खातर नहीं डोलदा। सलोक टाहन लागे धर्म राए किन्ही ना कालियो बंद, उना दे आत्मक जीवन दी इमारत नू विकारा दे हड़ दी ढा नहीं लगदी, कोई भी विकार उना दे जीवन राह विच रोक नहीं पा सकदा।
नानक उभरे जप हरी साध संग संबंध। हे नानक, जिन्हां बंदियां ने साध संगत विच नाता जोड़िया, वह हरी का नाम जप के विकारा दे हड़ विचों बच निकले। पौड़ी ढड्डा ढूंढत कै फिरो, ढूंढन या मन माहे, होर किथे लभदे फिरदे हो, पाल इस मन विच ही करनी है। संग तुहारे प्रभ बसै, बन बन कहां फिराहे। हे भाई, प्रभु तुहाडे नाल हिरदे विच वस रहा है, तुसी जंगल जंगल किथे ढूंढदे फिरदे हो, ढेरी ढाह हो साध संग अहो बुद्ध बिकराल। साध संगत विच पहुँच के भयानक होमे वाली मत दी बनी हुई ढेरी नूं ढा दिओ, इस तरह अंदर ही प्रभु दा दर्शन हो जाएगा। सुख पावो सहजे बसो, दर्शन देख निहाल, प्रभु दा दर्शन करके आत्मा खिड़ पेगी, आत्मक आनंद मिलेगा, अडोल अवस्था विच टिक जाओगे। तेरी जामे जम मरे, गर्भ जोन दुख पाए, जिन्ना चिर अंदर होमे दी ढेरी बनी रहंदी है, मनुख जमदा मरदा रहंदा है, जूना दे गेड़ विच दुख भोगदा है, मोह मगन लपटत रहे, हो आवे जाए, मोह विच मस्त होके माया नाल चिंबड़िया रहंदा है, होमे दे कारण जन्म मरण विच पिया रहंदा है। टहत टहत अब टह परे, साध जना सरनाए, जो बंदे इस जन्म विच साध जना दी शरणी आ पैंदे हन, दुखे वाहे काटिया नानक लिए समाए। हे नानक, उन्हां दियां दुखां दियां फाहियां कट्टियां जांदियां हन, उन्हां नूं परमात्मा अपने चरणां विच जोड़ लैंदा है। सलोक जय साधु गोविंद भजन कीर्तन नानक नीत। धर्मराज आखदा है, हे मेरे दूतो, जिथे साध जन परमात्मा दा भजन कर रहे होन, जिथे नित कीर्तन हो रहा होवे, ना हूं ना तू ना छुटै, निकट ना जाई है तूत, तुसी उस थां ते नेड़े ना जाना, जे तुसी उत्थे चले गए तां इस खुनामी तों ना मैं बचावांगा ना ही तुसी बचोगे। पौड़ी नाना रण ते सिंझिऐ, आत्म जीतै कोए, इस जगत रणभूमि विच होमे नाल हो रहे जंग तों तदों ही कामयाब होईदा है जे मनुख अपने आप नूं जित ले। होमे अनस्यो लर मरै, सो बादू होए, जेड़ा मनुख होमे दे द्वैत नाल टाकरा करके होमे वल्लों मर जांदा है, ओही वड्डा सूरमा है। मणि मिटाए जीवत मरै, गुरपूरे उपदेश, जेड़ा मनुख गुरु दी सिख्या लै के होमे नूं मुकांदा है, संसारक वाशना वल्लों अजित हो जांदा है। मनुआ जीतै हर मिलै, तै सूर तन वेस, अपने मन नूं अपने वस विच कर लैंदा है, ओ मनुख परमात्मा नूं मिल पैंदा है, संसारक रणभूमि विच उसे दी वर्दी सुरमिया वाली समझो। ना को जाने आपणो, एकै टेक आधार, जेड़ा मनुख एक प्रभु दा ही आसरा परना लैंदा है, किसे होर नूं अपना आसरा नहीं समझदा, रैन दिनस सिमरत रहै सो प्रभ पुरख अपा। सर्व व्यापक बेअंत वाहिगुरु नूं दिन रात हर वेले सिमरदा है, रेण सगल इया मन करै एउ करम कमाए, अपने इस मन नूं सभना दी चरण तोड़ बनांदा है, जेड़ा मनुख ए करम करदा है, हुक्मै बूझै सदा सुख नानक लिखिया पाए, ओ परमात्मा दी रजा नूं समझ लैंदा है, सदा आत्मक आनंद माणदा है, पिछले कीते भले कर्मां दा लेख उसदे मत्थे उत्ते उगड़ पैंदा है। सलोक तन मन धन अर्पयो तिसै, प्रभु मिलावै मोहे, जेड़ा मनुख मैनू रब नाल मिला देवे, मैं उस अगे अपना तन मन धन सब कुछ भेट कर दिया। नानक भ्रमपो काटियै, चुकै जमकी जोह, हे नानक आख,
क्योंकि प्रभु दे मिलिया मन दी भटकना अते सहम दूर हो जांदा है। जम दी कूरी भी मुक जांदी है, मोह दा सहम भी खत्म हो जांदा है। पौड़ी तत्ता तास्यो प्रीत कर गुण निद गोविंद राय। हे भाई, उस गोविंद राय नाल प्यार पा जो सारे गुणा दा खजाना है। फल पावै मन बाचते तपत तुहारी जाए। हे भाई, तू मन इच्छत फल हासिल करेगा, तेरे मन दी तृष्णा अग दी तपश दूर हो जाएगी। त्रास मिटे जम पंथ की जास बसे मन नाओ। जिस मनुख दे मन विच प्रभु दा नाम वस पे उसका जमा दे रस्ते दा डर मिट जाता है, मौत दा सहम मुक जाता है। गत पावै मत होए परगास, महली पावै ठाओ। हे भाई, नाम दी बरकत नाल उच्ची आत्मक अवस्था हासिल कर लेगा, तेरी अकल रोशन हो जाएगी, प्रभु चरणा विच तेरी सुरती टिकी रहेगी। ताहु संग ना धन चलै, ग्रह जोबन नह राज। माया वाली भटकना छड, धन कर जवानी राज, किसे चीज ने भी तेरे नाल नहीं जाना। संत संग सिमरत रहो, ए है तुहारै काज। सत्संग विच रह के परमात्मा दा नाम सिमरिया करो, बस यही अंत तेरे काम आवेगा। ताता कछु ना होई है, जो ताप निवारै आप। प्रभु दा बन के रह, जदों प्रभु आप दुख कलेश दूर करन वाला सिर उत्ते होए ता कोई मानसिक कलेश रह नहीं सकदा। पित पाले नानक हम है, आप है माई बाप। हे नानक, आप प्रभु आप ही मापिया वांग साड़ी पालना करता है। सलोक थाके बो बिद कालते त्रिपत न तिसना लाभ। माया ग्रसे जीव माया दी खातर कई तरह की दौड़ भज करते हैं पर रजते नहीं। तृष्णा कदे भी नहीं मुकदी, संच संच साकत मुए नानक माया ना सा। हे नानक, माया ग्रसे जीव माया जोड़ जोड़ के आत्मक मौत हेड़ लेंदे हन, माया भी नाल नहीं निभदी। पौड़ी थथा तिरकोउ नहीं, काए पसारो पाव। हे मूर्ख, किसी ने भी इत्थे सदा बैठे नहीं रहना, क्यों पैर पसार रहा है, पाप क्यों माया दे खिलारे खिला रहा है। अनेक बंच बल छल करो, नानक एक उपा। तू सिर्फ माया वास्ते ही कई पापड़ वेल रहा है, अनेका ठगियां फरेब कर रहा है। थैली संचो श्रम करो, थाक परो गावा। हे मूर्ख, तू धन जोड़ रहा है, धन दी खातर दौड़ भज कर रहा है, अते थक टुट जाता है। मन के कामना आवई अंते अवसर बा, पर अंत समय ये धन तेरी जिंद दे काम ता नहीं आवेगा। थित पावो गोविंद भजो, संतह की सिख ले हो। हे भाई, गुरमुखा दी सिख्या ध्यान नाल सुन, परमात्मा दा भजन कर, आत्मक शांति तदो ही मिलेगी। प्रीत करो सद एक स्यों, इया साचा असने हो। सदा उस परमात्मा दे नाल दिली प्रीत बना, यही प्यार सदा कायम रहन वाला है। कारण करण करावनो, सब विद एक हा। हे प्रभु, हरेक सबब सिर्फ तेरे ही हाथ विच है, तू ही सब कुछ कर सकता है, आते जीवा पासो करा सकता है। जित जित लाभ हो तित तित लग है, नानक जंत अनाथ। हे नानक आख, हे प्रभु, ए जीव विचारे माया दे टाकरे ते बेवस हन, जिधर तू इना नू लाउंदा है उधर ही लगदे हन। सलोक दस है एक निहारिया, सब किच देवन हार। प्रभु दे सेवका ने ए वेख लिया है, एह निश्चा कर लिया है कि हरेक दात प्रभु आप ही देन वाला है। सा सा सिमरत रहै, नानक दर्स आदा। हे नानक, इस वास्ते ओ माया दी टेक रखण दी थां प्रभु दे दीदार नू अपनी जिंदगी दा आसरा बना के स्वास स्वास उसनू याद करदे हन। पौड़ी
ददा दाता एक है सबको देवन हा। एक परमात्मा ही ऐसा दाता है जो सब जीवानु रिजग अपड़ान दे समर्थ है। देन दे तोट न आवई अगनत परे पंडा, उस दे बेअंत खजाने परे पे हन, वंडदियां खजानियां विच तोट नहीं आंदी। देन हार सद जीवन हारा, मन मूरख क्यों ताहे बिसारा। हे मूरख मन, तू सदा दाता नू क्यों भुलांदा है, जो सदा तेरे सिर ते मौजूद है। दोष नहीं काहू को मीता, पर हे मित्र, किसे जीव नू ए दोष भी नहीं दिता जा सकता कि माया दे मोह विच फस के तू दाता नू क्यों विसार रहा है। माया मोह बंद प्रभ कीता, असल गल ए है कि जीव दे आत्मक जीवन दे राह विच प्रभु ने आप ही माया दे मोह दा बन बना दिता है। दर्द निवार है जाके आपे, हे प्रभु, जिन्हां बंदियां दे दिल विचों तू आप ही माया दे मोह दियां चोबां दूर करदा है। नानक ते गुरमुख त्रापे, हे नानक आख, ओ गुरु दी शरण पै के माया वल्लों रज जांदे हन, ओ अपनी तृष्णा मुका लैंदे हन। सलोक धर जीअरै एक टेक, तू लाहे बिडाणी आस। हे मेरी जिंदे, सिर्फ परमात्मा दा आसरा लै, उस तो बिना किसे होर दी सहायता दी आस ला दे। नानक नाम त्याईऐ कारज आवै रास, हे नानक, सदा प्रभु दी याद मन विच वसाणी चाहिदी है, हरेक काम सिरे चढ़ जांदा है। पौड़ी तद्दा तावत तो मिटै संत संग होए बास, जे संता दी संगत विच बैन खलोन हो जाए ता माया दी खातर मन दी बेसवरी वाली भटकना मिट जांदी है, पर ए कोई सोखी खेड नहीं। तुरते कृपा करो आप तो होए मने परगास, हे प्रभु, जिस जीव उत्ते तू अपनी दर तो मेहर करदा है उसे दे मन विच जीवन दी सही सूझ पैदा हुंदी है अते उसकी भटकना मुकदी है। धन साचा ते ऊ सच साहा, उसनू ए ज्ञान हुंदा है कि असल सच्चे साहूकार ओ हन जिन्हां पास सदा थिर रहने वाला नाम धन है। हर हर पूंजी नाम बिसाहा, जो हरी नाम दी पूंजी दा वणज करदे हन। धीरज जस सोभा तह बणिया, हर हर नाम श्रवण जह सुनिया। जेड़े बंदे हरी नाम कन्ना नाल ध्यान नाल सुनदे रहंदे हन उना दे अंदर गंभीरता आउंदी है, ओ वड्याई सोभा खटदे हन। गुरमुख जय कट रहे समाई, गुरु दे राही जिन्हां दे हिरदे विच प्रभु दा नाम वसदा है। नानक तह जन्म मिली वडाई, हे नानक, उन्हां नूं लोक परलोक विच वड्याई मिलदी है। सलोक नानक नाम नाम जप जपया अंतर बाहर रंग, हे नानक, जिन्हां बंदियां ने काम कार करदियां प्यार नाल प्रभु दा नाम ही नाम जपया है किसे वेले विसारिया नहीं। गुरपूरै उपदेसिया नरक नाहे साध संग, उन्हां नूं पूरे गुरु ने परमात्मा अपने नेड़े विखा दिता है, गुरु दी संगत विच रह के उन्हां नूं कोर दुख नहीं पौंदा। पौड़ी नन्ना नरक परै ते नाही, जाकै मन तन नाम बिसाही। जिन्हां दे मन विच तन विच प्रभु दा नाम वसिया रहिंदा है ਉਹ ਘੋਰ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਟੋਏ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੇ। ਨਾਮ ਨਿਦਾਨ ਗੁਰਮੁਖ ਜੋ ਜਪਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਭ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਜਾਣ ਕੇ ਜਪਦੇ ਹਨ, ਬਿਖ ਮਾਇਆ ਮਹਿ ਨਾ ਉਹ ਖਪਤੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਆਤਮਕ ਮੋਤੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਵਿੱਚ ਦੌੜ ਭੱਜ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਖਪਦੇ। ਨੰਨਾ ਕਾਰਨਾ ਹੋਤਾ ਤਾਂ ਕਹੋ, ਨਾਮ ਮੰਤਰ ਗੁਰਦੀਨੋ ਜਾ ਕਹੋ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਨਾਮ ਮੰਤਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਸਫ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਕੋਈ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੀ। ਨਿੱਧ ਨਿਦਾਨ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੂਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਹਿਰਦੇ ਸਭ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਹਰੀ ਨਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਲ ਭਰੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਤਹਿ ਬਾਜੇ ਨਾਨਕ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ,
हे नानक, उन्हां दे अंदर एक ऐसा आनंद बनिया रहिंदा है जिवें एक रस सब किस्मां दे वाजे मिलवी सुर विच वज रहे होण। सलोक पत राखी गुरपार ब्रह्म तज परपंच मोह बिका। जिस मनुख की इज्जत गुरु पार ब्रह्म ने रख ली, उसने ठगी मोह विकार आदिक त्याग दिते। नानक सो आराध्य अंत न पारा वा। हे नानक, इसलिए उस पार ब्रह्म नु सदा आराधना चाहिदा है जिस दे गुणा दा अंत नहीं पै सकदा, जिस दी हस्ती दा उरला परला बनना नहीं लभ सकदा। पौड़ी पप्पा परमित पार न पाया। उस दी हस्ती दा अंदाजा नहीं लग सकदा, अंत नहीं पै सकदा। पतित पावन अगम हर राया। ओ हरि प्रभु अपहुंच है, विकारा विच डिगे बंदिया नूं पवित्र करन वाला है। होत पुनीत कोट अपराधू। करोड़ा ही ओ अपराधी पवित्र हो जांदे हन, अमृत नाम जपै मिल साधु। जेड़े गुरु नूं मिल के प्रभु दा आत्मक जीवन देन वाला नाम जपदे हन। परपंच त्रो मोह मिटनाई। तेरी सिफसला दी बरकत दे नाल उस दे अंदरों ठगी फरेब मोह आदिक विकार मिट जांदे हन। जाको राखो आप कुसाई। हे सृष्टि दे मालक, जिस मनुख दी तू आप रख्या करदा है। पातशाह छत्र सिर सौ। प्रभु शाह दा शाह है, ओही असल छत्रधारी है। नानक दूसर अवर ना को। हे नानक, कोई होर दूजा उसकी बराबरी करण जोगा नहीं है। सलोक फाहे काटे मिटे गवन फतेह पई मन जीत। जे अपने मन नू जित लईए वस विच कर लईए तां विकारा उत्ते जित प्राप्त हो जांदी है। माया दे मोह दे बंधन कट्टे जांदे हन अते माया पिछे भटकना मुक जांदी है। नानक गुरते थित पाई फिरन मिटे नित नीत। हे नानक, जिस मनुख नू गुरु पासों मन की अडोलता मिल जाती है उस दे जन्म मरण दे गेड़ सदा लई मुक जाते हैं। पौड़ी फफा फिरत फिरत तू आया। हे भाई, तू अनेक जूना विच भटकदा आया है। दुर्लभ दे कलयुग मह पाया। हुण तेनू संसार विच ए मनुखा जन्म मिलिया है जो बड़ी मुश्किल नाल ही मिलिया करदा है। फिर ए अवसर चरे ना हाथा। जे तू हुण भी विकारा दे बंधना विच ही फसा रहेगा तां अजिहा सोहना मौका फिर नहीं मिलेगा। नाम जपो तो कटिए है फासा। हे भाई, जे तू परमात्मा दा नाम जपेगा तां तेरे माया वाले सारे बंधन कट्टे जाणगे। फिर आवण जाण ना होई। तेरा मुड़ मुड़ के जन्म मरण दा गेड़ नहीं रह जाएगा। एक कह एक जपो जप सोई। इसलिए केवल एक परमात्मा दा जाप जपया कर। करो कृपा प्रभ करने हारे। हे सिरजनहार प्रभु, माया ग्रसे जीव दे वस दी गल नहीं है, तू आप ही कृपा कर। मेल लेहो नानक बेचारे। हे नानक, प्रभु दे दर ते अरदास कर अते आख इस विचारे नू अपने चरणा विच जोड़ लै। सलोक बिनो सुनो तुम पार ब्रह्म दीन दयाल गोपाल। हे पार ब्रह्म, हे दीना उते दया करन वाले, हे धरती दे पालनहार, मेरी बेनती सुन। सुख संपै बहु भोग रस नानक साध रवाल। हे नानक, अरदास कर अते आख मैनू सुमत दे के गुरमुखा दी चरण धूड़ ही मैनू अनेकां सुखां धन पदार्थां अते अनेकां रसां दे भोग दे बराबर जापे। पौड़ी बब्बा ब्रह्म जानत ते ब्रह्मा। असली ब्राह्मण ओह हन जो ब्रह्म परमात्मा नाल सांझ पांदे हन। वैसनो ते गुरमुख सुच धर्मा। असल वैसनो ओही हन जो गुरु दी शरण पै के आत्मक पवित्रता दे फर्ज नू पालदे हन। बीरा अपना बुरा मिटावै।
ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਸੂਰਮਾ ਜਾਣੋ ਜਿਹੜਾ ਮਿੱਥੇ ਹੋਏ ਵੈਰੀਆਂ ਦਾ ਖੁਰਾ ਖੋਜ ਮਿਟਾਉਣ ਦੇ ਥਾਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਮੰਗਣ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾ ਦੇਵੇ। ਤਾਹੂ ਬੁਰਾ ਨਿਕਟ ਨਹੀਂ ਆਵੇ। ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਇਹ ਕਰ ਲਿਆ ਦੂਜਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਚਿੱਤ ਵੀ ਬੁਰਾਈ ਉਸਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਟੁੱਕਦੀ। ਵਾਧਿਓ ਆਪਣ ਹੋ ਬੰਦਾ। ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣੀ ਹੋਮੇ ਦੇ ਬੰਦਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੱਜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਖੈਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਕੀਤੀ ਵਧੀਕੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਦੋਸ਼ ਦੇਤ ਆਗਹਿ ਕੋ ਅੰਧਾ। ਕਿਸੇ ਵਿਗਾੜ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਇਹ ਅੰਨਾ ਮਨੁੱਖ ਹੋਰਾਂ 'ਤੇ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਬਾਤਚੀਤ ਸਭ ਰਹੀ ਸਿਆਣਪ। ਅਜਿਹਾ ਸੁਭਾਅ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਨਿਰੀਆਂ ਗਿਆਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਤੇ ਸਿਆਣਪ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਜਿਸੇ ਜਨਾਵ ਹੋ ਸੋ ਜਾਣੈ ਨਾਨਕ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਅਤੇ ਆਖ, ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੂੰ ਇਹ ਸੁਚੱਜੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸੂਝ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਭੈ ਭੰਜਨ ਅਗ ਦੁੱਖ ਨਾਸ ਮਨੈ ਆਰਾਧ ਹਰੇ। ਹੇ ਭਾਈ, ਸਭ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਹਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਡਰਾਂ ਦਾ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਪਾਪਾਂ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਸੰਗ ਜੈ ਰਿਧ ਵਸਿਓ ਨਾਨਕ ਤੇ ਨਾ ਭਰਮੇ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਸਤਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹਰੀ ਆ ਟਿਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਪਾਪਾਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਭਟਕਣਾ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੇ। ਪੌੜੀ ਭੱਬਾ ਭਰਮ ਮਿਟਾਵੋ ਆਪਣਾ, ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਸਗਲ ਹੈ ਸੁਪਨਾ। ਹੇ ਭਾਈ, ਜਿਵੇਂ ਸੁਪਨਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਪਦਾਰਥਾਂ ਨਾਲ ਵਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜਾਗਦਿਆਂ ਹੀ ਉਹ ਸਾਥ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਿਵੇਂ ਹੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਸਾਥ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭਟਕਣ ਦੀ ਬਾਣ ਮਿਟਾ ਦਿਓ। ਭਰਮੇ ਸੁਰ ਨਰ ਦੇਵੀ ਦੇਵਾ। ਇਸ ਮਾਇਆ ਦੇ ਚੋਜ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸੁਰਗੀ ਜੀਵ ਮਨੁੱਖ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਪਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਭਰਮੇ ਸਿੱਧ ਸਾਧਕ ਬ੍ਰਹਮ ਮੇਵਾ। ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਧਨਾ ਵਿੱਚ ਪੁੱਗੇ ਹੋਏ ਜੋਗੀ, ਸਾਧਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜੋਗੀ, ਬ੍ਰਹਮਾ ਵਰਗੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਭਟਕਦੇ ਸੁਣੇ ਹਨ। ਭ੍ਰਮ ਭ੍ਰਮ ਮਾਨੁੱਖ ਟਹਿਕਾਏ। ਧਰਤੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਮਾਇਕ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਭਟਕ ਭਟਕ ਕੇ ਧੋਖੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਚਲੇ ਆ ਰਹੇ ਹਨ। ਦੋਤਰ ਮਹਾ ਬਿਖਮ ਇਹ ਮਾਏ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਇੱਕ ਐਸਾ ਮਹਾਨ ਔਖਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚੋਂ ਤਰਨਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਠਿਨ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਭ੍ਰਮ ਪੈ ਮੋਹ ਮਿਟਾਇਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪੈ ਕੇ ਮਾਇਆ ਪਿੱਛੇ ਭਟਕਣਾ ਸਹਿਮ ਅਤੇ ਮੋਹ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮਿਟਾ ਲਏ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਪਰਮ ਸੁਖ ਪਾਇਆ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸ੍ਰੇਸ਼ਠ ਆਤਮਕ ਆਨੰਦ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਸਲੋਕ ਮਾਇਆ ਡੋਲੈ ਬਹੁ ਵਿਧੀ ਮਨ ਲਪਟਾਇਓ ਤਹਿ ਸੰਗ। ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਮਨ ਕਈ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਮਾਇਆ ਦੀ ਖਾਤਰ ਹੀ ਡੋਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਮਾਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚਿੰਬੜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਾਂਗਨ ਤੇ ਜਹਿ ਤੁਮ ਰਾਖੋ ਸੋ ਨਾਨਕ ਨਾਮਹਿ ਰੰਗ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਪ੍ਰਭੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਅਤੇ ਆਖ, ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਤੂੰ ਨਿਰੀ ਮਾਇਆ ਹੀ ਮੰਗਣ ਤੋਂ ਵਰਜ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਪਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਮੰਮਾ ਮੰਗਣ ਹਾਰ ਯਾਨਾ। ਬੇਸਮਝ ਜੀਵ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮਾਇਆ ਹੀ ਮਾਇਆ ਮੰਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਦੇਨ ਹਾਰ ਦੇ ਰਿਹੋ ਸੁਜਾਨਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਭ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਦਾਤਾਰ ਸਭ ਪਦਾਰਥ ਦੇਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੋ ਦੀ 901 ਕਹਿ ਬਾਰ ਮਨ ਮੂਰਖ ਕਹਿ ਕਰੇ ਪੁਕਾਰ। ਹੇ ਮੂਰਖ ਮਨ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਸਦਾ ਮਾਇਆ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਤਰਲੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਉਸਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਮੁੱਕਣ ਵਾਲੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਜੋ ਮੰਗੈ ਤੋ ਮੰਗੈ ਬੀਆ। ਹੇ ਮੂਰਖ, ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੀ ਮੰਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਾ ਤੇ ਕੁਸਲ ਨਾ ਕਾਹੂ ਥੀਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆਤਮਕ ਸੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਮੰਗਣ ਮੰਗ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਮੰਗ।
जे तू मंग मंगनी ही है ता परमात्मा दा नाम ही मंग। नानक जाते पर है पराग, हे नानक आख, हे मूरख मन, जिस दी बरकत दे नाल तू मायक पदार्था दी मंग तो परले पार लंघ जाएगा। सलोक मत पूरी प्रदानते गुरपूरे मन मंत। जिन्हां मनुखां दे मन विच पूरे गुरु दा उपदेश वस पैंदा है उन्हां दी अकल जीवन राह दी पूरी समझ वाली हो जांदी है। ਉਹ ਹੋਰਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਮੰਨੇ ਪਰਮੰਨੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਜੈ ਜਾਣਿਓ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ ਨਾਨਕ ਤੇ ਭਗਵੰਤ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਿਆਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ ਡੂੰਘੀ ਸਾਂਝ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈ ਉਹ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਮੰਮਾ ਜਾਹੂ ਮਰਮ ਪਛਾਨਾ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਰੱਬ ਦਾ ਇਹ ਭੇਤ ਪਾ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਸਦਾ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੈ, ਭੇਟਤ ਸਾਧ ਸੰਗ ਪਤਿਆਨਾ, ਉਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਲੱਭੇ ਭੇਤ ਬਾਰੇ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਉਆ ਕੈ ਸਮਤ ਵਿਚਾਰਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਅਤੇ ਸੁੱਖ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਜਾਪਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਉਸ ਨੂੰ ਅੰਗ ਸੰਗ ਵਸਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਵੱਲੋਂ ਆਏ ਦਿਸਦੇ ਹਨ। ਨਰਕ ਸਵਰਗ ਰਹਿਤ ਅਵਤਾਰਾ। ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਆਈ ਘਬਰਾਹਟ ਅਤੇ ਸੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਆਈ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਫਸਣੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਤਾਹੂ ਸੰਗ ਤਾਹੂ ਨਿਰਲੇਪਾ। ਉਸ ਨੂੰ ਵਿਆਪਕ ਪ੍ਰਭੂ ਹਰੇਕ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਦਿਖਦਾ ਹੈ। ਪੂਰਨ ਘੱਟ ਘੱਟ ਪੁਰਖ ਬਸੇਖਾ। ਅੰਗ ਸੰਗ ਵੀ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਤੋਂ ਪਰੇ ਵੀ। ਉਆ ਰਸਮਹਿ ਉਆਹੂ ਸੁੱਖ ਪਾਇਆ। ਵਿਆਪਕਤਾ ਵਾਲੇ ਯਕੀਨ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਆਤਮਕ ਰਸ ਤੋਂ ਉਸ ਨੂੰ ਐਸਾ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਲਿਪਤ ਨਹੀਂ ਤਹਿ ਮਾਇਆ। ਕਿ ਹੇ ਨਾਨਕ, ਮਾਇਆ ਉਸ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੀ। ਸਲੋਕ ਯਾਰ ਮੀਤ ਸੁਣ ਸਾਜਨੋ ਬਿਨ ਹਰ ਛੁੱਟਣ ਨਾਹੇ। ਹੇ ਮਿੱਤਰ, ਹੇ ਸੱਜਣੋ, ਸੁਣੋ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਖਲਾਸੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਨਾਨਕ ਤਹਿ ਬੰਧਨ ਕਟੇ ਗੁਰ ਕੀ ਚਰਣੀ ਪਾਹੇ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਚਰਣੀ ਪੈਂਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਦੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਯਾ ਯਤਨ ਕਰਤ ਬਹੁ ਵਿਦਿਆ। ਮਨੁੱਖ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਖਲਾਸੀ ਪਾਉਣ ਲਈ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਯਤਨ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਏਕ ਨਾਮ ਬਿਨ ਕਹਿ ਲਓ ਸਿੱਧੀਆ। ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਮਯਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਯਾਹੂ ਯਤਨ ਕਰ ਹੋਤ ਛੁਟਾਰਾ। ਜਿਹੜੇ ਯਤਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਖਲਾਸੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉਆਹੂ ਯਤਨ ਸਾਧ ਸੰਘਾਰਾ। ਉਹ ਯਤਨ ਇਹੀ ਹਨ ਕਿ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਰੋ। ਯਾ ਉਬਰਨ ਧਾਰੇ ਸਭ ਕੋ। ਹਰ ਕੋਈ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਉਪਰਾਲੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਧਾਰਦਾ ਹੈ। ਉਆਹ ਜਪੇ ਬਿਨ ਉਬਰ ਨਾ ਹੋ। ਪਰ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਖਲਾਸੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਯਾਹੂ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਸਮਰਾਥਾ। ਰਾਖ ਲੇਹੋ ਨਿਰਗੁਣ ਨਰ ਨਾਥਾ। ਹੇ ਭਾਈ, ਪ੍ਰਭੂ ਦਰ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਹੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਨਾਥ ਸਾਨੂੰ ਗੁਣਹੀਣਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈ। ਤੂੰ ਆਪ ਹੀ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਰਨ ਲਈ ਜਹਾਜ਼ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਤਾਰਨ ਲਈ ਸਮਰੱਥ ਹੈ। ਮਨ ਬਚ ਕਰਮ ਜੈ ਆਪ ਜਨਾਈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ, ਬਚਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਆਪ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਲੀ ਸੂਝ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਤੈ ਮਤ ਪ੍ਰਗਟੀ ਆਈ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਤ ਉੱਜਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਨਿਕਲਦੇ ਹਨ। ਸਲੋਕ ਰੋਸ ਨ ਕਾਹੂ ਸੰਗ ਕਰੋ ਆਪਣ ਆਪ ਵਿਚਾਰ। ਹੇ ਭਾਈ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨਾਲ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੋ। ਇਸ ਦੇ ਥਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰੋ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਝਗੜਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਕੀ ਦੋਸ਼ ਹੈ। ਹੋਏ ਨਿਮਾਣਾ ਜਗ ਰਹੋ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜੇ ਤੂੰ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਧੀਰੇ ਸੁਭਾਅ ਵਾਲਾ ਬਣ ਕੇ ਰਹੇ ਤਾਂ
ਤਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਿਹਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਰ ਲੰਘ ਜਾਏਗਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰੋਧ ਦੀਆਂ ਬੇਅੰਤ ਲਹਿਰਾਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਪੌੜੀ ਰਾਰਾ ਰੇਨ ਹੋਤ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਸਾਰੀ ਲੁਕਾਈ ਜਿਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਚਰਨ ਤੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਜ ਅਭਿਮਾਨ ਛੋਟੈ ਤੇਰੀ ਬਾਕੀ, ਤੂੰ ਵੀ ਉਸਦੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਦੂਰ ਕਰ ਕਿ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਦਾ ਲੇਖਾ ਮੁੱਕ ਜਾਏ। ਰਣ ਦਰਗਹਿ ਤੋ ਸੀਜਹਿ ਭਾਈ, ਹੇ ਭਾਈ ਇਸ ਜਗਤ ਰਣ ਭੂਮੀ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਤਦੋਂ ਹੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਵੇਗਾ ਜੋ ਗੁਰਮੁਖ ਰਾਮ ਨਾਮ ਲਿਵ ਲਾਈ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪੈ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਸੁਰਤੀ ਜੋੜੇਗਾ। ਰਹਿਤ ਰਹਿਤ ਰਹਿ ਜਾਏ ਵਿਕਾਰਾ, ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ ਬੇਅੰਤ ਵਿਕਾਰ ਸਹਿਜੇ ਸਹਿਜੇ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਗੁਰਪੂਰੇ ਕੈ ਸ਼ਬਦ ਅਪਾਰਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਹਰ ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਰਾਤੇ ਰੰਗ ਨਾਮ ਰਸ ਮਾਤੇ, ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਰੱਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਹਰੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਸਵਾਦ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਨਾਨਕ ਹਰ ਗੁਰ ਕੀਨੀ ਦਾਤੇ, ਹੇ ਨਾਨਕ ਅਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਰੋਸ ਕਰਨ ਦੀ ਥਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਸੋਧ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਲੋਕ ਲਾਲਚ ਝੂਟ ਵਿਖੇ ਬਿਆਜ ਇਆ ਦੇਹੀ ਮਹਿ ਬਾਸ। ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਲਾਲਚ ਝੂਠ ਵਿਕਾਰਾਂ ਅਤੇ ਰੋਗਾਂ ਦਾ ਹੀ ਜ਼ੋਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰਮੁਖ ਪੀਆ ਨਾਨਕ ਸੁਖ ਨਿਵਾਸ। ਪਰ ਹੇ ਨਾਨਕ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪੈ ਕੇ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹਰੀ ਨਾਮ ਰਸ ਪੀ ਲਿਆ ਉਹ ਆਤਮਕ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਲੱਲਾ ਲਾਵੋ ਔਖਦ ਜਾਹੂ, ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਦਵਾਈ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਤਹਿ ਮਿਟੇ ਖਿਨਾਹੂ, ਇੱਕ ਖਿਣ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਸਦੇ ਆਤਮਕ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਮਿਟ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਨਾਮ ਔਖਦ ਜਹਿ ਹਿਰਦੈ ਹਿਤਾਵੈ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਗ ਨਾਸਕ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਮ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਏ ਤਾਂ ਹੈ ਰੋਗ ਸੁਪਨੇ ਨਹੀਂ ਆਵੈ, ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਆਤਮਕ ਰੋਗ ਵਿਕਾਰ ਉਸਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਟੁਕਦਾ। ਹਰ ਔਖਦ ਸਭ ਘਟ ਹੈ ਭਾਈ, ਹੇ ਭਾਈ ਹਰੀ ਨਾਮ ਦਵਾਈ ਹਰੇਕ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਗੁਰਪੂਰੇ ਬਿਨ ਬਿਦ ਨਾ ਬਣਾਈ, ਪਰ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵਰਤਨ ਦਾ ਢੰਗ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰਪੂਰੇ ਸੰਜਮ ਕਰ ਦੀਆ, ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਇਸ ਦਵਾਈ ਦੇ ਵਰਤਨ ਦਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਿਯਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਤੋ ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਨਾ ਥੀਆ, ਹੇ ਨਾਨਕ ਜੋ ਮਨੁੱਖ ਉਸ ਪਰਹੇਜ਼ ਅਨੁਸਾਰ ਦਵਾਈ ਵਰਤਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੋਈ ਵਿਕਾਰ ਦੁੱਖ ਪੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਲੋਕ ਵਾਸਦੇਵ ਸਰਬਤਰ ਮੈਂ ਊਨ ਨਕਤ ਹੂੰ ਠਾਏ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਭ ਥਾਈ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਥਾਂ ਵਿੱਚ ਉਸਦੀ ਅਨਹੋਂਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੰਤਰ ਬਾਹਰ ਸੰਗ ਹੈ ਨਾਨਕ ਕਾਏ ਦੁਰਾਏ, ਹੇ ਨਾਨਕ ਸਭ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਲੁਕਾਓ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਪੌੜੀ ਵਾ ਵਾ ਵੈਰ ਨ ਕਰੀਐ ਕਾਹੂ, ਘਟ ਘਟ ਅੰਤਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸਮਾਹੂ, ਹਰੇਕ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੋਈ ਵੈਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਵਾਸਦੇਵ ਜਲ ਥਲ ਮਹਿ ਰਵਿਆ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚ ਜਰੇ ਜਰੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਹੈ, ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਵਿਰਲੇ ਹੀ ਗਵਿਆ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਵਿਰਲੇ ਨੇ ਹੀ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਵੈਰ ਵਿਰੋਧ ਮਿਟੈ ਤਹਿ ਮਨ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਵੈਰ ਵਿਰੋਧ ਮਿਟ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਹਰ ਕੀਰਤਨ ਗੁਰਮੁਖ ਜੋ ਸੁਣਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪੈ ਕੇ ਉਸ ਹਰੀ ਨੂੰ ਸਿਮਰਦੇ ਹਨ। ਵਰਣ ਚਹਿਨ ਸਗ ਲੈ ਤੇ ਰਹਿਤਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਾਤ ਪਾਤ
रूप रेख तो न्यारा है। उसकी कोई जात पात उसका कोई रूप रेख दस्या नहीं जा सकता। नानक हर हर गुरमुख जो कहता। पर हे नानक, ये सब कुछ उन्हां नूं मिलता है जो गुरु की शरण पै के उस परमात्मा की सिफसला करते हैं। सलोक हो करत बिहानिया साकत मुगद अजां। माया ग्रसे मनुख बेसमझ मनुखा की उम्र इसे वहम विच बीत जाती है कि मैं ही वड्डा होवां, मैं ही होवां। तड़क मोए ज्यो त्रिखावंत नानक किरत कमान। हे नानक, होमे दे आसरे किते कम्मा दे संस्कारा दे कारण होमे दा कंडा चुभ चुभ के ही उना दी आत्मक मौत हो जांदी है। जिवें कोई प्यासा पानी ना मिलन करके मरदा है, ओ आत्मक सुख वाजों तड़फदे हन। पौड़ी राड़ा राड़ मिटै संग साधु। मनुख दे अंदरों होमे दे कंडे दी चोभ गुरु दी संगत विच ही मिटदी है। करम धर्म तत नाम अराधू। क्योंकि संगत विच प्रभु दा नाम मिलदा है अते हरी नाम दा सिमरन सारे धार्मिक कर्मा दा निचोड़ है। रोड़ो जह बस्यो रिद माही। जिस मनुख दे हिरदे विच सोना प्रभु आवसे पुआ कीड़ाड़ मिटत बिन साही। उस दे अंदरों होमे दे कंडे दी चोब जरूर नास हो जांदी है, भाव मिट जांदी है। राड़ करत साकत गावारा। ए होमे वाली रड़क अपने अंदर ओही मूरख माया ग्रसे बंदे कायम रखदे हन जिहे ही है ओह बुद्ध बिकारा। जिन्हां दे हिरदे विच होमे वाली बुद्धि तो उपजे पैड़ टिके रहिंदे हन। राड़ा गुरमुख राड़ मिटाई। जिन्हां ने गुरु की शरण पै के होमे वाली चोब दूर कर ली निमक माहे नानक समझाई। हे नानक, उन्हां नूं गुरु अख दे फोर विच ही आत्मक आनंद की झलक विखा देंदा है। सलोक साधु की मन ओट गहो उकत सियानप त्याग। जे होमे की चोब तो बचना है ता गुरु दा आसरा लै अपनियां दलील बाजियां अते सियाणपा छड्ड दे। गुर दिख्या जै मन बसै नानक मस्तक पाव। हे नानक, जिस मनुख दे मन विच गुरु दी सिख्या वस पैंदी है उस दे मत्थे उत्ते चंगा लेख उगड़िया समझो। पौड़ी सस्सा सरण परे अब हारे। हे धरती दे साई, होमे दी चोब तो बचन लई अनेका चुतराइयां सियाणपां कीतियां पर कुछ ना बनिया। हुण हार के तेरी शरण पे हां। शास्त्र सिमरत वेद पुकारे। पंडित लोग सिमरतियां शास्त्र वेद आदिक धार्मिक पुस्तकां उची उची पढ़दे हन। सोधत सोधत सोध विचारा। पर बहुत सोच विचार के इस नतीजे ते अपड़ीदा है बिन हर भजन नहीं छुटकारा के हरी नाम दे सिमरन तो बिना होमे दी चोब तो कलासी नहीं हो सकती। सास सास हम भूलन हारे। हे गोपाल, असी जीव स्वास स्वास भुला करते हाँ। तू साडिया भुला नू बख्शन योग है। तुम समरथ अगनत अपारे। तेरे गुण गिने नहीं जा सकते, तेरे गुणा दा अंत नहीं पै सकता। शरण परे की राख दयाला। हे दयाल, शरण प्या दी लाज रख। नानक तुमरे बाल गोपाला। हे नानक, प्रभु अगे अरदास कर अते आख। हे गोपाल, असी तेरे बच्चे हाँ अते सानू होमे दी कंडे दी चोब तो बचाई रख। सलोक खुदी मिटी तब सुख पे मन तन पे अरोग। जिस मनुख दी होमे दूर हो जाती है तदो इस नू आत्मक आनंद मिलता है जिस दी बरकत दे नाल इस दा मन अते तन नरोया हो जाता है। नानक दृष्टि आया उस्तत करने जोग। हे नानक, होमे मिट के ही मनुख नू ओ परमात्मा हर थां दिस पैंदा है जो सचमुच सिर्फ सलाह दा हकदार है। पौड़ी खखा खरा सराहो ताहू।
मैं उस प्रभु की सिफसला मन ला के करदा हाँ। जो खिन मैं उन्ने सुबर पराहू, जो एक खिन विच उना हिरदिया नू भले गुणा नाल नका नक भर दिंदा है जो पहला गुणा तो सखने सन। खरा निमाणा होत पराणी, आपा मिटा के जो मनुख चंगी तरह निर अहंकार हो जाता है, आंदिन जापै प्रभ निर्वाणी, ता हर वेले वासना रहित परमात्मा नू सिमरदा है। भावै खसम ता उवा सुख देता, इस तरह मनुख खसम प्रभु नू प्यारा लगन लग पैंदा है, प्रभु उसनू आत्मक सुख बख्शदा है। पार ब्रह्म ऐसो अगनता, पार ब्रह्म बड़ा बेअंत है बेपरवाह है, असंख खते खिन बख्सन हारा, ओ जीवा दे अनगिणत ही पाप खिन विच बख्श देंदा है, नानक साहेब सदा दयारा। हे नानक ओ मालक प्रभु सदा ही दया करन वाला है। सलोक सत कहो सुन मन मेरे सरण परो हर राय, हे मेरे मन मैं तेनू सच्ची गल दसदा हाँ, इसनू सुन, परमात्मा दी शरण पै जा। उकत सियाणप सगल त्याग नानक ले समाए, हे नानक सारियां दलील बाजियां अते सियाणपां छड दे, सरल सुभा हो के आसरा लवेंगा ता प्रभु तेनू अपने चरणा विच जोड़ लेगा। पौड़ी सस्सा सियाणप छाड़ याना, हे मेरे अनजान मन चलाकियां छड दे, हिकमत हुकम ना प्रभ पत्याना, परमात्मा चलाकियां नाल अते हुकम कित्या भाव आकड़ विखाया खुश नहीं हुंदा। सहस पात करह चतुराई, जे तू हजारा किस्मा दियां चलाकियां भी करेंगा संग तुहारे एक ना जाई, एक चलाकी भी तेरी मदद नहीं कर सकेगी, प्रभु दी हजूरी विच तेरे नाल नहीं जाएगी, मन्नी नहीं जा सकेगी। सौ सौ जप दिन राती, हे मेरी जिंदे बस उस प्रभु नू ही दिन रात याद करती रह, रह जी चलै तुहारे साथी, उस परमात्मा दी याद ने ही तेरे नाल जाना है। साध सेवा लावे जे आपै, पर सिमरन ओही कर सकदा है जिसनू प्रभु आप गुरु दे दर ते लावे, नानक ताको दुख ना व्यापै। हे नानक जिस मनुख नू प्रभु आप गुरु दी सेवा विच जोड़दा है उस उत्ते कोई दुख कलेश जोर नहीं पा सकदा। सलोक हर हर मुखते बोलना मन वुठे सुख होए, उस हरी दा जाप मूह नाल कित्या जदों ओ मन विच आवाजदा है ता आत्मक आनंद पैदा हुंदा है। नानक समय रव रहा थान थनंतर सोए, हे नानक ओ परमात्मा सब जीवां विच व्यापक है हरेक थां दे अंदर मौजूद है। पौड़ी हे रो घट घट सगल कै पूर रहे भगवान, मैं सब जीवां दे शरीर विच वेखदा हाँ कि परमात्मा ही आप मौजूद है। होवत आए सद सदीव दुख पंजन गुर ज्ञान, परमात्मा सदा तो ही होंद वाला चलिया आ रहा है, वो जीवां दे दुख भी नास करन वाला है। ए सूझ गुरु दा ज्ञान देंदा है, गुरु दे उपदेश तो ही ए समझ पैंदी है। हो छुटके होए आनंद तै हो नाही तह आप, संता दी संगत दी बरकत दे नाल मनुख दी होमे मुक जांदी है, मन विच आनंद पैदा हो जांदा है, मन विचों होमे दा अभाव हो जांदा है, ओथे प्रभु आप आवाजदा है। हाते दुख जन्मै मरण संत संग परताप, संता दी संगत दी बरकत दे नाल मनुख दे जन्म मरण दे दुख नास हो जांदे हन। हितकर नाम दृढ़ै दयाला, जेड़ा मनुख संत जना दी संगत विच रह के प्रेम नाल दयाल प्रभु दा नाम अपने हिरदे विच टिकांदा है, संतै संग होत किरपाला, परमात्मा उस उत्ते किरपा करदा है। उरे कछु ना किन्हू किया,
उस मनुख नू ए निश्चय हो जांदा है कि परमात्मा तो उरे होर कोई कुछ करन जोगा नहीं है। नानक सब कुछ प्रभ ते हुआ। हे नानक, ए सारा जगत आकार परमात्मा तो ही प्रगट होया है। सलोक लेखे कथे न छूटी है, खिन खिन भूलन हा। असी जीव खिन खिन पिछों भुला करन वाले हाँ। जे साडियां भुला दा लेखा होवे तां असी किसे तरह भी इस पार तो सुरखरु नहीं हो सकदे। बख्शन हार बख्श लै, नानक पार उतार। हे नानक आख, हे बख्शंद प्रभु, तू आप ही साडियां भुला बख्श अते सानू विकारा दे समुंदर विच्चों डुबदिया नू पार लंगा। पौड़ी लून हरामी गुणैगार, बेगाना अलप मत। मनुख ना शुकरा है, गुणागार है, होची मत वाला है, परमात्मा नालों ओपरा ही रहंदा है। जियो पिंड जिन सुख दिए, ताहे ना जानत तत। जिस वाहिगुरु ने ए जिंद अते शरीर दिते हन, उस असले नू ए पछाणदा ही नहीं। लाहा माया कारणे दै दिस ढूंढन जाए, माया खट्टन दी खातर दसी पासी पाल करन तुरिया फिरदा है। देवन हार दा तार प्रभ निमख ना मन है बसाए, पर जेड़ा वाहिगुरु दा तार सब कुछ देन जोगा है, उस नू अख दे फोर जिन्ने समय ले भी अपने मन विच नहीं वसांदा। लालच झूठ विकार मोह इया संपे मन माहे, लालच झूठ विकार अते माया दा मोह बस एही तन मनुख अपने मन विच सांभी बैठा है। लंपट चोर निंदक महा तिन्हो संग बिहाए, जो विषयी हन चोर हन महा निंदक हन, उना दे साथ विच इस दी उमर बीतदी है। तुद पावे तां बख्श लहे खोटे संग खरे, पर हे वाहिगुरु जे तेनू चंगा लगे तां तू आप ही खोटिया नू खरिया दी संगत विच रख के बख्श लैंदा है। नानक पावे पार ब्रह्म पाहन नीर तरे। हे नानक, जे परमात्मा नू चंगा लगे तां ओ विचारा विच पत्थर दिल हो चुके बंदिया नू नाम अमृत दी दात दे के विकारा दियां लहरां विच डुबणों बचा लैंदा है। सलोक खात पीत खेलत हसत भरमे जन्म अनेक। हे परमात्मा, असी जीव मायक पदार्थ ही खांदे पींदे हाँ अते माया दे रंग तमाशियां विच ही हसदे खेड़दे अनेका जूनां विच भटकदे आ रहे हाँ। पवजल ते काडो प्रभु नानक तेरी टेक। हे नानक आख, हे परमात्मा, सानू तू आप ही संसार समुंदर विच्चों काढ, सानू तेरा ही आसरा है। पौड़ी खेलत खेलत आयो अनेक जोन दुख पाए, मनुख मायक रंगा विच मन परचांदा परचांदा अनेका जुना विच्चों लंघदा दुख पांदा आउंदा है। खेद मिटे साधु मिलत सतगुर बचन समाए, जे गुरु मिल पे जे गुरु दे बचना विच चित जुड़ जाए ता सारे दुख कलेश मिट जांदे हन। खिमा गही सच संचियो खायो अमृत नाम, जे गुरु दे दर तों खिमा दा सुभाव ग्रहण कर लिया नाम तन इकट्ठा कीता नाम अमृत नू अपनी आत्मक खुराक बनाया। खरी कृपा ठाकुर पई आनंद सुख विश्राम, उस उत्ते परमात्मा दी बड़ी मेहर हुंदी है, ओ आत्मक आनंद सुख विच टिक्या रहंदा है। खेप निबाही बहुत लाभ कर आए पतवंत, जिस मनुख ने गुरु तो जांच सिख के सिर्फ सलाह दा वणज व्यापार सारी उम्र तोड़ निभाया उसने लाभ खटिया ओ भटकना तो बच के अडोल मन हो जांदा है अते आदर खटदा है। खरा दिलासा गुरदिया आए मिले भगवंत, गुरु ने उसनू होर चंगी दिली ढारस दिती अते ओ भगवान दे चरणा विच जुड़िया। आपन किया करे आप आगे पाछे आप,
हे प्रभु, ये सारा खेल तू ही कीता है, हुण भी तू ही सब कुछ कर रहा है। लोक परलोक विच जीआं दा राखा भी तू ही है। नानक सो सराहिया जे घट घट रहा प्याप। हे नानक, जो वाहिगुरु हरेक शरीर विच मौजूद है, सदा उसे दी ही सिर सलाह करनी चाहिदी है। सलोक आए प्रभ सरनागति कृपा निध दयाल। हे प्रभु, हे कृपा दे खजाने, हे दयाल, असी तेरी शरण आए हाँ। एक अखर हर मन बसत नानक होत निहाल। हे नानक आक, जिन्हां दे मन विच एक अविनाशी प्रभु वसदा रहिंदा है, उन्हां दा मन सदा ही खिड़िया रहिंदा है। पौड़ी अखर मैं त्रिपवन प्रभ तारे। ये तिन्ने भवन सारा ही जगत प्रभु ने अपने हुक्म विच ही रचे हन। अखर कर कर वेद विचारे, प्रभु दे हुक्म अनुसार ही वेद रचे गए हन अते विचारे गए। अखर शास्त्र सिमरत पुराना, सारे शास्त्र सिमरतियां अते पुराण प्रभु दे हुक्म दा ही प्रगटाव हन। अखर नाद कथन वखाना, इना पुराना शास्त्रां अते सिमरतियां दे कीर्तन कथा अते व्याख्या भी प्रभु दे हुक्म दा ही जहूर हन। अखर मुगत जुगत भै परमा, दुनिया दे डरां परमा तो खलासी लभनी भी प्रभु दे हुक्म दा प्रकाश है। अखर करम कीर्त सुच धर्मा, मनुखा जन्म विच करणयोग कर्मा दी पछाण करनी आत्मक पवित्रता दे नीवा दी पाल, ए भी प्रभु दे हुक्म दा ही दृश्य है। दृष्ट मान अखर है जेता, जिन्ना भी संसार ए दिस रहा है ए सारा ही परमात्मा दे हुक्म दा सरगुण रूप है। नानक पार ब्रह्म निर्लेपा, हे नानक, पर हुक्म दा मालक प्रभु आप इस सारे पसारे दे प्रभाव तो परे है। सलोक हाथ कलम अगम मस्तक लिखावती, अपहुंच हरि दे हाथ विच हुक्म रूप कलम फड़ी होई है। सब जीवा दे मत्थे उत्ते अपने हुक्म रूप कलम नाल जीवा दे किते कर्मा अनुसार लेख लिखी जा रहा है। उर्ज रहो सब संग अनूप रूपावती, ओ सोने रूप वाला परमात्मा सब जीवा दे नाल ताने पेटे वांग मिलिया होया है, इस वास्ते कोई लेख गलत नहीं लिखिया जांदा। उस्तत कह न जाए मुखो तुहारियां, हे प्रभु, मेरे तो अपने मुंह नाल तेरी वड्याई बयान नहीं कीती जा सकदी। मोही देख दरस नानक बलहारिया, हे नानक, तेरा दर्शन करके मेरी जिंद मस्त हो रही है, मैं तेरे सदके जांदा हां। पौड़ी हे अचुत हे पार ब्रह्म अविनाशी अगनास, हे कदे ना डोलन वाले परमात्मा, हे नाश रहत प्रभु, हे जीवां दे पाप नाश करन वाले, हे पूर्ण हे सर्व मैं दुख भंजन गुण तास। हे सारे जीवां विच व्यापक पूर्ण प्रभु, हे जीवां दे दुख दूर करन वाले, हे गुणा दे खजाने, हे संगी हे निरंकार हे निर्गुण सब टेक, हे सब दे साथी अते फिर भी आकार रहत प्रभु, हे माया दे प्रभाव तो वखरे रहन वाले, हे गोविंद हे गुण निदान जा कै सदा विवेक, हे सब जीवा दे आसरे हे सृष्टि दी सार लैन वाले, हे गुणा दे खजाने जिस दे अंदर परख करन दी ताकत सदा कायम है। हे अपरंपर हर हरे है भी होवन हार, हे परे तो परे परमात्मा तू हुण भी मौजूद है, तू सदा लई कायम रहन वाला है। हे संता कै सदा संग निधारा आधार, हे संता दे सदा सहाई हे नियासरा दे आसरे, हे ठाकुर हो दासरो मैं निर्गुण गुण नहीं कोए, हे सृष्टि दे पालक मैं तेरा निक्का जिहा दास हां,
मैं गुणहीन हाँ, मेरे विच कोई भी गुण नहीं। नानक दीजे नाम दान, राखो ही है परोए। हे नानक, अरदास कर आते आप, मैनू अपने नाम दा दान बख्श। ए दान मैं अपने हिरदे विच परो के रखा। सलोक गुरुदेव माता गुरुदेव पिता गुरुदेव स्वामी परमेश्वरा। गुरु ही माँ है, गुरु ही प्यो है, गुरु ही आत्मक जीवन देन वाला है, गुरु मालक प्रभु दा रूप है। गुरुदेव सखा ज्ञान भंजन, गुरुदेव बंदप सहोदरा। गुरु माया दे मोह दा हनेरा नाश करन वाला मित्र है, गुरु ही तोड़ निभाण वाला संबंधी आते परा है। गुरुदेव दाता हर नाम उपदेसै, गुरुदेव मंत निरोतरा। गुरु असली दाता है, जो प्रभु दा नाम उपदेशदा है। गुरु दा उपदेश ऐसा है, जिसदा असर कोई विकार आदिक गवा नहीं सकदा। गुरुदेव शांत सत बुद्ध मूरत, गुरुदेव पारस परस्परा। गुरु शांति सच अते अकल दा स्वरूप है। गुरु एक ऐसा पारस है, जिस दी छो पारस दी छो नालों श्रेष्ठ है। गुरुदेव तीरथ अमृत सरोवर, गुर ज्ञान मंजन अपरंपरा। गुरु सच्चा तीरथ है, अमृत दा सरोवर है। गुरु दे ज्ञान जल दा इशनान होर सारे तीर्था दे इशनान नालों बहुत ही श्रेष्ठ है। गुरुदेव करता सब पाप हरता, गुरुदेव पतत पवित करा। गुरु करतार दा रूप है, सारे पापा नू दूर करन वाला है। गुरु विकारी बंदियां दे हिरदे नू पवित्र करन वाला है। गुरुदेव आद जुगाद जुग जुग, गुरुदेव मंत हर जप उदरा। जदों तो जगत बनया है, गुरु शुरू तो ही हरेक युग विच परमात्मा दे नाम दा उपदेश दाता है। गुरु दा दित्ता होया हर नाम मंत्र जप के संसार समुंदर दे विकारा दियां लहरां तो पार लंघ जाईदा है। गुरुदेव संगत प्रभ मेल कर किरपा, हम मोड़ पापी जित लग तरा। हे प्रभु मेहर कर सानू गुरु दी संगत दे, तां कि असी मूर्ख पापी उस दी संगत विच रह के तर जाइए। गुरुदेव सतगुर पार ब्रह्म परमेश्वर, गुरुदेव नानक हर नमस्कारा। गुरु परमेश्वर पार ब्रह्म दा रूप है। हे नानक, हरि दे रूप गुरु नू सदा नमस्कार करनी चाहिदी है। एह श्लोक आद अंत पढ़ना। एह श्लोक इस 52 अखरी दे शुरू विच भी पढ़ना है अते अखीर विच भी पढ़ना है। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।